الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد صدق الله مولانا العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم انا خاتم النبيين لا نبي بعدي او كما قال صلى الله عليه وسلم قابل احترام علماء کرام اور آپ تمام عزیز بھائیو بزرگوں سال کی آخری رات جو دنیا میں بہت سی خرافات اور بہت سی برائیاں اور بہت سی بے حیائیاں لے کر آتی ہے اللہ کا جتنا بھی شکر ادا کیجئے کم ہے کہ اسی رات کو اللہ نے ہم سب کو اپنے گھر میں جمع فرمایا ہے اور ایسی مناسبت سے جمع فرمایا ہے جو ہم سب کے لیے نجات اور مغفرت کا ذریعہ ہے۔ تحفظ ختم نبوت یہ بہت ہی مبارک بہت ہی اہم اور بہت ہی بنیادی موضوع ہے اور اللہ اور اس کے پاک رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے یہاں اس سلسلے میں کی جانے والی چھوٹی سی چھوٹی کوشش کا بھی بہت بڑا اجر ہے اور اس کے لیے پسندیدگی۔ امیر شریعت مولانا عطا اللہ شاہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ جنہوں نے قادیانیت کا مقابلہ کیا، جو غلام احمد قادیانی ہمارے ملک میں پیدا ہوا تھا، اصل میں ہمارے ملک کی مٹی بڑی زرخیز ہے، یہاں طرح طرح کے لوگ پیدا ہو جاتے ہیں، نہیں پیدا ہوتے ہیں تو زبردستی پیدا کر دیے جاتے ہیں۔ تو یہاں طرح طرح کے لوگ پیدا ہوئے، انہی میں سے ایک غلام احمد قادیانی بھی تھا جس نے درجہ بدرجہ مختلف دعوے کیے، جیسے یہ نامبارک ہستی ہے جس کا نام شکیل ابن حنیف ہے، اس نے بھی ایک دم سے دعویٰ نہیں کیا، آگے میں عرض کروں گا، آہستہ آہستہ آگے بڑھا، البتہ یہ اتنی ہمت نہیں کر سکا جتنی غلام احمد قادیانی نے کی تھی، اس لیے کہ وہ تو سیڑھی در سیڑھی چڑھتا ہوا پیغمبر نبی اور پھر تمام نبیوں کی برکات کا مجموعہ، یعنی دنیا کی ساری نحوستوں کا مجموعہ، اور اس کے بھی آگے اس نے دعویٰ کر دیا کہ میں مریم بھی ہوں، یعنی ایک طرف تو کہتا تھا مہدی ہوں، مسیح ہوں، نبی ہوں، پیغمبر ہوں، اسی کے ساتھ کہنے لگا میں مریم بھی ہوں۔ اس بے عقل کو پتہ نہیں کہ جو مرد ہوگا وہ عورت کہاں سے ہو جائے گا، اور جو عورت ہے وہ مرد کیسے بن جائے گا۔ اچھا یہ وہ زمانہ بھی نہیں تھا کہ جب جنس کی تبدیلی ہو رہی تھی، ورنہ ہم لوگ سمجھ لیتے کہ 6 مہینے آدمی ہے 6 مہینے عورت ہے۔ بھئی آپ کا مائک جو ہے وہ بہت ہی خراب و خستہ ہے، اور سب لوگوں کو مل جل کے اس کے بارے میں ایصال ثواب کرنا چاہیے۔ نائب امام صاحب آپ ہی یہ مسجد والا مائک چلا رہے ہیں کیا آپ؟ اچھا باہر کا، ہاں تو یہی تو مصیبت ہے، آپ لوگوں کو باہر سے مائک کا سسٹم منگوا لینا تھا، یہ مسجد والا مائک جو ہے مرحوم مغفور قسم کا ہے،
इससे मेरी भी मग़फ़िरत होगी, आप लोगों को भी जन्नत मिलेगी। वो बेचारे जो उतनी दूर बैठे हैं वो सिर्फ जो है बरकत हासिल करेंगे, आवाज़ तो इंशाल्लाह पहुँचेगी नहीं। वो जो उधर दीवार के करीब बैठे हुए हैं सब बरकत हासिल करेंगे। बाहर आवाज़ नहीं जा रही है इमाम साहब, अब देखिए ये कहाँ तक चलता है। वैसे इतनी बात है कि ऐसे नामुबारक लोगों का तذکرہ हो रहा है तो माइक को भी पसंद नहीं आ रहा है, ये लोग भी सदाए एहतजाज बुलंद कर रहे हैं। अरे भाई हमारे मौलाना मुफ्ती अब्दुल अजीम साहब आगे तशरीफ़ ले आइए ना, आप यहाँ तशरीफ़ ले आइए। जो उलमा है हमारे वो मौलाना तफज़ुल साहब है ना, हुसैनी साहब, इधर तशरीफ़ लाइए। जो उलमा है हमारे, मैं बहुत अदब से गुजारिश करता हूँ इधर आगे तशरीफ़ ले आएंगे। सबको मैं नहीं देख पाऊँगा, सबका नाम भी शायद न ले पाऊँ, आप हजरात तशरीफ़ ले आएंगे बहुत अच्छा होगा। हज़रात उलमा अगर आगे तशरीफ़ ले आए तो ग़ुलाम अहमद क़ादियानी की बात मैं ज़िक्र कर रहा था कि दर्जा बदर्जा वो आगे बढ़ा। हमारे हिंदुस्तान में पैदा हुआ, एक एक दर्जा आगे बढ़ता गया, यहाँ तक कि उसने नबूवत का दावा किया, रिसालत का दावा किया, फिर ये कि मैं तमाम नबियों की बरकतें मुझ में जमा हो गई, फिर ये कि मैं मरियम हूँ, फिर यहाँ तक पहुँचा कि मैं अल्लाह ताला की बीवी हूँ, ये भी उसका एक दावा है, अल्लाह ताला की बीवी हूँ ये भी कहा। उसके कुल 52 दावे हैं, कितने दावे हैं? 52 दावे। जब आदमी की अक्ल मारी जाती है तो यही होता है। लोगों ने कहा कि पैगंबर पे वही आती है, तुम पे भी कुछ आता है? उसने कहा हाँ वही आती है। क्या वही आती है? तो अब जो उसने वही सुनाई अरबी में, जाहिर है कि ये तो नहीं कर सकता था कि हिंदी अंग्रेज़ी में वही बता देता, तो उसने जो अरबी वाली वही पढ़ के सुनाई वो ऐसी गलत किस्म की अरबी थी कि ना वो सर्फ पढ़ने वाले अंदाज़ा कर सकते थे कि हज़रत पैगंबर की अरबी सलाहियत कैसी है। अजीब बात है कि इतने गलत किस्म के दावे करने के बावजूद लोगों ने उसको माना और हज़ारों लोग उसके फितने में मुब्तला हो गए, हालांकि न अखलाक उसके पास, न किरदार उसके पास, न सलाहियत, न नेकी, न तकवा, न परहेज़गारी, न जिस्मानी तरीक़े पे तंदुरुस्त, बहुत सारी उसको बीमारियां थी, बीमारियों का मजमुआ था। एक बीमारी उसको बार बार पेशाब आने की थी, तो चूंकि बार बार पेशाब आती थी तो इस्तिंजा के लिए मिट्टी के ढेले जेब में रखता था, सदरी पहनता था उसकी जेब में रखता था, और मीठा खाने का बहुत शौक़ था तो गुड़ के टुकड़े दूसरी जेब में रखता था, और ऐसा खब्तुल हवास था कि कभी कभी मिट्टी फाँकता रहता था और गुड़ से इस्तिंजा फरमाता था। उसके मानने वालों ने लिखा, मैं अपनी तरफ से नहीं बयान कर रहा, उसकी सवाने में लिखा है कि हजरत साहब कभी कभी भूल कर मिट्टी खा लेते थे और गुड़ से इस्तिंजा फरमाते थे। अब ऐसा खब्तुल हवास किस्म का आदमी, और वो ये कहे कि मैं अफजल तरीन पैगम्बर हूँ, और उसके बाद लोग उसको माने, तो मानने वालों की अक्ल का मातम करना चाहिए, मानने वालों की अक्ल का मातम करना चाहिए। तो जिस ज़माने में जो आपको सुना रहा था वो सुनिए। मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद क़ादियानी का फितना अपने शबाब पर था। उस ज़माने में अमीर शरीयत अताउल्लाह शाह बुखारी ने उस फितने का ज़बरदस्त मुकाबला किया, और अपनी तकरीरों के ज़रिए वो ज़बरदस्त मुकर्रर थे,
और ऐसे मुकर्रर थे कि इशा की नमाज के बाद तकरीर शुरू करते थे तो फजर की अजान पर मुकम्मल फरमाते थे, और अल्लाह ने उनको इतनी ताकत दी थी कि 25, 30, 40, 50 हज़ार बसा औकात 1-1 लाख का मजमा होता था, और अल्लाह ने हलक में इतनी कुव्वत दी थी कि बग़ैर माइक के भी वो तकरीर फरमा लेते थे। अल्लाह ने यह मलका उनको अता फरमाया था। एक दफ़ा सख्त बीमार थे और कहीं जलसे का ऐलान हो चुका था, उसी हालत में जलसे में ले जाए गए, गए नहीं ले जाए गए, लफ्ज़ याद रखिएगा, यानी इतने बीमार थे कि चारपाई पर लोग उठा कर ले गए, और बड़ा मजमा था, चारपाई पर लेटे हुए उन्होंने तकरीर की और 3 घंटे तकरीर की, चारपाई पर लेटे लेटे 3 घंटे तकरीर फरमाए। अल्लाह जिसको कबूल कर लेता है, जिसके साथ अपनी नुसरत कर देता है, कोई उसका मुकाबला नहीं कर सकता। अल्लाह ने बहुत बड़ा काम उनसे लिया और इज्जत का बहुत ऊंचा मकाम उनको अता किया, यहाँ तक के उस ज़माने के जो सबसे बड़े आलिम थे अल्लामा अनवर शाह कश्मीरी, जिनके बारे में कहने वालों ने कहा कि 500 साल की मुद्दत में इतना बड़ा आलिम दुनिया में नहीं पैदा हुआ। ये जहाँ फ़ानी है, कोई भी शय लाफानी नहीं, फिर भी इस दुनिया में अनवर शाह का सानी नहीं। ज़बरदस्त आलिम थे, क़ुव्वत हाफ़िज़ा इतनी मज़बूत थी कि हम आप उनके वाक़यात सुने हैरत ज़दा रह जाए। ख़ुद फरमाते थे कि मैं कोई चीज़ पढ़ लेता हूँ तो 40 साल तक मुझको भूलती नहीं है, एक दफ़ा कोई चीज़ पढ़ ली 40 साल तक नहीं भूलती। बहुत बड़े आलिम थे। अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह जैसा शख्स उनके इल्म, उनके फजल व कमाल का मोतरफ था, और ख़ुद अल्लामा इकबाल ने यह बात उनके इंतकाल पर फरमाई थी कि इस्लाम की आखिर की 5 सदियों में, यानी 500 साल में इतना बड़ा आलिम नहीं पैदा हुआ, यह अल्लामा इकबाल ने कहा था। अब सुनिए, इतना बड़ा आलिम अल्लामा अनवर शाह कश्मीरी, अताउल्लाह शाह बुखारी उनके छोटों में थे, कुछ उनसे पढ़ा भी था। अल्लामा अनवर शाह कश्मीरी के सामने 2 जानों बैठते थे, अल्लामा अनवर शाह कश्मीरी की जूतियाँ सीधी करते थे अताउल्लाह शाह बुखारी। लेकिन एक इज्तिमा में जो ख़त्म नबूवत के सिलसिले ही में हुआ था और जिसमें बहुत बड़ी तादाद में उलमा शरीक थे, उस इज्तिमा में अल्लामा अनवर शाह कश्मीरी अचानक खड़े हुए और उन्होंने माइक अपने हाथ में लेकर इरशाद फरमाया कि मौलाना अताउल्लाह शाह बुखारी की खिदमात ऐसी हैं कि आज उलमा के इस भरे इज्तिमा में मैं उनको अमीर शरीयत का खिताब देता हूँ और अमीर शरीयत मुकर्रर करता हूँ और अमीर शरीयत के नाम पर सबसे पहले मैं बैत करता हूँ, और अपने बहुत छोटे मौलाना अताउल्लाह शाह बुखारी के हाथ पर उन्होंने इमारत शरिया की बैत की अल्लामा अनवर शाह कश्मीरी ने। और उनके साथ उस इज्तिमा में 400 उलमा थे, उन सब ने शाह जी के हाथ पर बैत की। ये अल्लाह ने उनको इज्जत अता की थी। अब सुनिए, अताउल्लाह शाह बुखारी ने ख़त्म नबूवत के सिलसिले में ज़बरदस्त मेहनत की और कादियानियत का मुकाबला किया, यहाँ तक कि वो कादियान चले गए उस ज़माने में, जबकि कादियानियत उरूज पर थी, कादियान चले गए कि इस झूठे मुद्दई नबूवत से 2-2 हाथ करूँगा, और माशाल्लाह थे भी बहुत तंदुरुस्त और आम मौलवियों की तरह नहीं थे, तकरीर करते थे तो बस औकात हाथ में तलवार होती थी, बाद के ज़माने में बहुत ज़बरदस्त किस्म का आसा रखते थे, आसाए मूसवी की तरह कि अगर किसी पे एक पड़ जाए तो फ़ोकज़हू मूसा फ़कज़ा अलैह, इंतकाल पुर मलाल हो जाए।
और ज़बरदस्त तकरीर फरमाते थे। वो कभी तलवार हाथ में होती थी उसको लहराते थे, कभी आसा वो लहराते थे। अच्छा हुआ कि आप लोग उनके ज़माने में नहीं थे, वरना इतने करीब बैठते तो जान का ख़तरा था। अल्लाह शाह बुखारी रहमतुल्लाह अलैह, अच्छा एक किस्सा सुन लीजिए फिर अगली बात कहता हूँ। एक दफ़ा चले गए जाकर ग़ुलाम अहमद कादियानी के यहाँ, ये कहा कि ये क्या रोज़ रोज़ का झगड़ा है, बहस मुबाहसा आपस में गुफ्तगू, ऐसा करो एक मरतबा किस्सा तमाम करो। उस ज़माने में वो मनारतुल मसीह बना रहा था, मीनारा एक तामीर कर रहा था कादियानी में, कि मनारतुल मसीह जिस पर ईसा अलैहिस्सलाम उतरेंगे मीनारा। तो कहता था ना कि मैं ईसा हूँ, तो मीनार लोगों ने कहा होगा कि आप ईसा हैं तो मीनारा आपका कहाँ चला गया, तो अगर मीनारे के आप कैसे टपक पड़े। हदीस में तो ये आया है कि ईसा अलैहिस्सलाम मीनार पर उतरेंगे, तो आप बग़ैर उसके कैसे चले आए। तो वो मनारतुल मसीह बनवा रहा था, कहाँ आओ दो दो हाथ कर लो, इसके ऊपर चढ़ जाते हैं बुलंदी पर, ऊपर से नीचे कूद जाएंगे, जो मर गया वो बातिल पे, जो जी गया वो हक पे, एक मरतबा में फैसला हो जाएगा। वो तो तैयार नहीं हुआ। बाद में अल्लामा अनवर शाह कश्मीरी से मुलाकात हुई तो उन्होंने डांटा और कहा ये कौन सा तरीक़ा हुआ, खुदा न खास्ता अगर तुम गिर के मर जाते तो। बहुत डांटा, ये सुनते रहे। जब डांट चुके तो फरमाया कि हज़रत आप मुझको इतना बेवकूफ़ समझते हैं, अगर वो और मैं दोनों चढ़ते तो ऊपर ही से उसको गर्दन पकड़ के नीचे फेंक देते। एक दफ़ा में किस्सा तमाम, कौन ऊपर जाता और कूदता। तो शाह जी भी सुन के हंस दिए। अब सुनना जो बात सुनानी थी, तो दरमियान में याद आ गई, एक साहब गए थे बहुत नेक परहेजगार हज के लिए, हज से वापस आए तो उन्होंने अताउल्ला शाह बुखारी से मुलाकात की और तन्हाई में वक्त मांगा। तन्हाई में जब वो मिले तो उन्होंने आंसुओं के साथ हज़रत मौलाना अताउल्ला शाह बुखारी से ये कहा कि मैं हज से फारिग होकर मदीने तैयबा हाजिर हुआ और रोज़े अक़दस पर मैं हाजिर था, अचानक अल्लाह ताला ने मुझ पर करम फरमाया और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुझको ज़ियारत हुई और हज़रत ने मुझसे ये फरमाया कि जब तुम हिंदुस्तान लौट कर जाओगे तो वहाँ पहुँच कर अताउल्लाह से मेरा सलाम कह देना, वो तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत की मेहनत कर रहा है। ये इरशाद, और ये सुनकर अताउल्लाह शाह बुखारी भी बहुत रोए। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये पैगाम कि हिंदुस्तान पहुँच कर अताउल्लाह को मेरा सलाम कहना, ये दर हकीक़त इस बात का इशारा है, इस बात की खुली हुई दलील है कि जो कोई तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत की मेहनत करेगा अल्लाह के रसूल की निगाह में पसंदीदा ठहरेगा। यही बात आपको समझानी थी। इस मुबारक मौजू पर इज्तिमा हम सब के लिए नजात व मग़फ़रत का ज़रिया है। उसी ज़माने में पीर मेहर अली शाह थे, बहुत बड़े बुज़ुर्ग, हज़रत शेख अब्दुल क़ादिर जीलानी की औलाद और लाखों लोगों के पीर, अजीब उन्होंने मुजाहदात किए थे। उनके हालात भी बहुत ही अजीब व गरीब हैं, वक्त नहीं कि मैं आपको सुनाऊं, लेकिन उन्होंने भी कादियानी से बराह रास्त मुनाज़रे की बात की और बहुत मेहनतें की और उन्होंने इस मौजू पर किताबें लिखी और उनकी किताबें ऐसी आलिमाना हैं कि मौलाना हकीमुल उम्मत मौलाना अशरफ अली थानवी ने उनकी किताबों का हवाला बयानुल कुरान में दिया है। पीर मेहर अली शाह बहुत बड़े आलिम भी थे और बहुत बड़े शेख तरीक़त भी थे। वो तशरीफ़ ले गए थे हज के लिए। ये वो ज़माना था जब ग़ुलाम अहमद कादियानी का फितना अभी पैदा नहीं हुआ था, यानी वो तो था और उस वक्त तक एक आलिम की हैसियत से उसकी शोहरत थी, किताबें लिखता था, तकरीरें करता था, इस लिहाज से उसकी शोहरत थी, लेकिन उसने कोई दावा नहीं किया था। पीर मेहर अली शाह चूँकि बहुत नेक और मुत्तकी शख्स थे, इनके जहन में ये बात थी कि मैं हज के लिए जा रहा हूँ, अब वहाँ मदीने मुनव्वरा में रह जाऊँगा ताकि मेरा इंतकाल मदीने पाक में हो, वहीं ज़िंदगी गुजारूँगा।
चुनांचे तशरीफ़ ले गए। हज के बाद मदीने मुनव्वरा में लंबा उनका क़याम हुआ और रोज़े अथर पर हाजिर होते थे। उसी ज़माने में जबकि वो ये इरादा कर चुके थे कि मुझको मदीने पाक में रहना है, एक दिन हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख्वाब में या मुकाशफे में ज़ियारत हुई। हुजूर ने उनसे फरमाया कि महर अली, तुम वापस हिंदुस्तान जाओ, वहाँ तुम्हारी ज़रूरत है, अनकरीब मेरी नबूवत पर कुत्ते लपकने वाले हैं, उस वक्त तुमको दफा करना होगा, उस वक्त तुमको खड़ा होना होगा, तुम यहाँ न रहो मदीने मुनव्वरा में, वापस जाओ। चुनांचे इस हिदायत के बाद वो वापस तशरीफ़ लाए। और फिर जब कादियानियत का फितना पैदा हुआ तो जिन लोगों ने पहली सफ में रहकर उस फितने का मुकाबला किया उनमें पीर महर अली शाह भी थे, उनका मुनाजरा तय हुआ ग़ुलाम अहमद कादियानी से और उसने बहुत सारी शरायत रखी, इन्होंने कबूल कर ली, फिर शरायत बढ़ाता गया, ये कबूल करते गए, यहाँ तक कि जब मुकर्ररा तारीख पर ये पहुँच गए तो उसने अजीब बात की। मुनाजरा होना था इस पर कि ये पैगंबर है या नहीं, मुनाजरा इस पर होना था कि ईसा है या नहीं, मसीह है या नहीं, मेहदी है या नहीं, लेकिन उसने अजीब बात की। उसने कहा इस मौजू पर बात नहीं होगी, बल्कि मैं और आप यानी कादियानी और पीर महर अली शाह हम दोनों बैठकर अरबी में तफसीर लिखेंगे, अरबी तफसीर में मुकाबला होगा, जिसकी तफसीर अच्छी होगी समझा जाएगा कि ये अल्लाह की तरफ से नुसरत पाया हुआ शख्स है। हम आप होते तो कहते कि भाई ये क्या बेतुकी बात है, इस पर कैसे मुनाजरा होगा, लेकिन पीर महर अली साहब ने कहा कि ठीक है, अगर इस पर मुनाजरा करना है, ऐसे हक साबित करना है, आ जाओ, तुम भी तफसीर लिखोगे और मैं भी तफसीर लिखूंगा। फिर उसने शर्त बढ़ाई कि दूसरी कुछ तफसीरें साथ नहीं होंगी, हाफजे से लिखना होगा, हाफजे की मदद से कोई भी हिस्सा मुतय्यन किया जाएगा कुरान मजीद का और अरबी जबान में उसकी तफसीर लिखनी होगी। पीर साहब ने कहा मंजूर है, आ जाओ। आखिर में कुछ और शर्त उसने रखी, तब पीर महर अली शाह ने कहा था और कैसी ज़बरदस्त कुव्वत रूहानियत थी उनकी, उन्होंने इरशाद फरमाया कि मिर्ज़ा से कह दो कि वो मुनाजरे के लिए आ जाए, जिस तरह वो चाहेगा मुनाजरा होगा, अगर वो इसी तरह मुनाजरा करना चाहता है तो सुन ले, मैं सिर्फ अपना कलम खाली सफ़े पर लिख दूंगा, कलम खुद तफसीर लिख कर दिखा देना। आखिरी बात, ग़ुलाम अहमद कादियानी को हिम्मत तो हुई, ज़ाहिर है कि अरबी में तफसीर लिखना हज़रत के बस की बात तो थी नहीं, तो वो मुकाबले से फ़रार हो गया। और फिर हज़रत का वाज़ हुआ और बहुत सारे कादियानी मुसलमान हुए, अल्लाह ताला ने उनके ज़रिए हिदायत को आम फरमाया। तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत हमारा बुनियादी अकीदा है, इसको अच्छी तरह समझ लीजिए कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कायनात के सबसे आखिरी पैगंबर हैं। अब आपके बाद क़यामत तक कोई नया नबी नहीं आने वाला। जो नबूवत का दावा करेगा वो झूठा है, कज़्ज़ाब है, दज्जाल है, फितना परवर है, गुमराह है और गुमराह करने वाला है, और ऐसे शख्स की इस उम्मत में कोई गुंजाइश नहीं है। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह जो हमारे इमाम हैं, उन्होंने तो यहाँ तक लिखा है कि अगर कोई शख्स नबूवत का दावा करे, ये कहे कि मैं पैगंबर हूँ और इस उम्मत का कोई आदमी जाकर उससे ये पूछे कि तेरी नबूवत की दलील क्या है, वो शख्स भी काफिर हो जाएगा। इसलिए कि अगर कोई शख्स किसी मुद्दई नबूवत से जाकर ये पूछता है कि तेरी नबूवत की दलील क्या है, तो ये इस बात की अलामत है कि उसके दिल में कहीं ना कहीं शक मौजूद है कि हुजूर के बाद कोई नबी नहीं हो सकता। ये तो आफ्ताब निसफ़ुन्नहार की तरह वाज़ह हकीकत है कि हमारे पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद अब कोई पैगंबर नहीं आने वाला। आपने खुद ऐलान फरमा दिया, अना खातमुन नबीयीन ला नबी बादी,
मैं नबियों के सिलसिले को ख़त्म करने वाला हूँ, अब मेरे बाद कोई पैगंबर नहीं आने वाला। आपने वजाहत की, हालांकि इतना कह देना बहुत काफ़ी था, लेकिन आपने एक हदीस में वजाहत की है कि तुम यूँ समझो कि कोई इंसान है, वो एक बहुत खूबसूरत इमारत बनाता है, लोग उस इमारत को देखने के लिए आते हैं और उसमें एक ईंट की जगह खाली है, लोग देखकर हैरत करते हैं कि इतनी खूबसूरत इमारत है मगर इसमें एक ईंट कम है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह फरमाकर ये इरशाद फरमाया कि वो आखिरी ईंट मैं हूँ और वो इमारत, वो महल नबूवत का महल है। अब वो आखिरी ईंट उसकी जगह रख दी गई, अब किसी शख्स की गुंजाइश नबूवत के महल में बाकी नहीं रही। आखिरी ईंट उसकी जगह रख दी गई, नबूवत का महल मुकम्मल हो गया, दीन भी मुकम्मल कर दिया गया। इरशाद हुआ, अल्यौम अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती व रज़ीतु लकुमुल इस्लाम दीना। दीन मुकम्मल कर दिया गया, नेमत पूरी कर दी गई, नेमत पूरी कर दी गई और इस्लाम को बतौर दीन अल्लाह ताला ने हम लोगों के लिए, तमाम मुसलमानों के लिए पसंद फरमा लिया। रज़ीतु लकुमुल इस्लाम दीना, दीन मुकम्मल, नेमत पूरी हो गई, दीन मुकम्मल हो गया, इस्लाम को पसंद कर लिया गया, अब क़यामत तक इस्लाम होगा और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत क़यामत तक रहेगी। अब किसी नबूवत की ज़रूरत नहीं। गौर कर लीजिए कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये जो मिसाल बयान फरमाई, इमारत की मिसाल, ये कितनी खूबसूरत है। सिर्फ ये बात नहीं है कि हुजूर आखिरी नबी हैं, बल्कि आपने ये मिसाल देकर बता दिया कि अंबिया अलैहिस्सलाम एक दूसरे से उसी तरह जुड़े हुए हैं जिस तरह एक इमारत की ईंटें एक दूसरे से जुड़ी हुई होती हैं। पैगंबर पैगंबर को मजबूत करने वाला है, पैगंबर दूसरे पैगंबर का मुखालिफ नहीं है, पैगंबर दूसरे पैगंबर पैगंबर का इनकार करने वाला नहीं है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि नबूवत का महल मुकम्मल हो गया और नबूवत की इमारत में अब किसी की कोई गुंजाइश बाकी नहीं रही। इसमें एक और इशारा है और वो इशारा ये है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इमारत की तकमील की बात इरशाद फरमा कर ये इशारा दे दिया कि देखो जिस तरह इंसान को घर में आकर सुकून मिलता है, इमारत में आकर सुकून मिलता है, इत्मीनान मिलता है, आफियत और राहत मिलती है, उसी तरह दुनिया के इंसानों को नबूवत के तस्लीम कर लेने से सुकून मिलेगा, राहत और आफियत मिलेगी, सहूलत मिलेगी, उनके दिल मुतमईन होंगे। कोई भी शख्स जिसके दिल में ज़र्रा बराबर ईमान की रमक है, वो उस वक्त तक इत्मीनान पा ही नहीं सकता जब तक कि वो नबूवत पर ईमान न ले आए, जब तक कि वो नबूवत को तस्लीम न कर ले। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने खातमुन नबीयीन होने को यूं वाज़े फरमाया कि इमारत मुकम्मल हो गई, अब कोई नबी नहीं आने वाला, यानी असली नबी नहीं आने वाला, झूठे आएंगे। और उसकी खबर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दी, तदाद मुतय्यन करके दी, तदाद तक मुतय्यन की कि मेरे बाद 30 ऐसे दज्जाल कज़्ज़ाब झूठे लोग पैदा होंगे जिनमें से हर एक ये दावा करेगा कि मैं पैगंबर हूँ, लेकिन साफ सुन लो मैं आखिरी पैगंबर हूँ, मेरे बाद कोई नबी नहीं आने वाला। 30 का अदद बताया, 30 की तदाद। और ये सिलसिला हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वक्त से शुरू हुआ। अभी आप बाहयात थे कि मुसैलमा कज़्ज़ाब नाम का एक शख्स पैदा हुआ, नाम था मुसैलमा लेकिन इतना बड़ा झूठा था कि कज़्ज़ाब नाम के साथ लग गया और अब सारी दुनिया में कोई उसको मुसैलमा नहीं कहता, जो कहते हैं मुसैलमा कज़्ज़ाब कहते हैं, यानी उसका नाम ही हो गया कज़्ज़ाब, झूठा इंसान मुसैलमा कज़्ज़ाब। उसने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात में
नबूवत का दावा किया और आया मदीने मुनव्वरा। उम्र में हुजूर के वालिद से बड़ा था, आया मदीने मुनव्वरा और उसने आकर ये कहा कि मोहम्मद भी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैगंबर हैं, लेकिन मैं भी पैगंबर हूँ। अल्लाह ने मुझको और उनको दोनों को नबी बनाया है और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मेरा ये कहना है कि आधी हुकूमत आप ले लें, आधी हुकूमत मुझको दे लें। हिंदुस्तान पाकिस्तान का बंटवारा चाह रहा था कि आप इधर ले लें, आप हमको इधर दे दें और आपकी नबूवत भी मानी जाएगी और मुझको भी पैगंबर मान लें। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब ये बात पता चली तो आप हज़रत साबित इबन क़ैस इबन शम्मास रज़ी अल्लाह तआला के साथ तशरीफ़ ले गए। आपके हाथ में खजूर की एक सूखी हुई टहनी थी। आप मुसैलमा कज़्ज़ाब और उसकी जमात के पास, उसके हवारी मवारी जो आए हुए थे उन लोगों के पास गए और इरशाद फरमाया, मुसैलमा को ख़िताब करके फरमाया कि अगर नबूवत के नाम पर यह सूखी टहनी भी तुम उससे मांगेगा, कसम बखुदा मैं तुझको देने वाला नहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वाज़े कर दिया कि किसी भी तरह की कोई गुंजाइश इस मामले में इख्तियार नहीं की जाएगी। फिर वो बहुत बड़ा लश्कर लेकर सहाबे किराम के मुकाबले पर आया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दुनिया से तशरीफ़ ले गए। उसके बाद उसका फितना और उभरा और फिर सहाबा ने मुकाबला किया, उस फितने का मुकाबला किया। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला ने सहाबे किराम का एक लश्कर हज़रत खालिद इब्ने वलीद की इमारत में रवाना किया, जिसने मुसैलमा कज़्ज़ाब और उसके बहुत बड़े लश्कर से मुकाबला किया। सैकड़ों सहाबे किराम की शहादत हुई। हाफिज सहाबा, हुफ्फाज़ सहाबा बड़ी तादाद में उस मार्के में शहीद हुए। झूठी नबूवत का दावा करने वालों के खिलाफ हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ ने लश्कर भेजा। ज़र्रा बराबर नरमी अख्तियार नहीं की, हालांकि वो ज़माना ऐसा था कि जब बहुत से अंदेशे हो गए थे, बहुत से फितने उभर आए थे। इर्तिदाद का फितना आ गया, मानईन ज़कात का फितना आ गया, बहुत सारे दुश्मन ये ख्याल करके कि मुसलमान हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के बाद कमज़ोर हो गए हैं, अब हम उन पर यलगार कर सकते हैं, वो पर तोड़ने लगे। हालात बहुत ही संगीन थे, बहुत ही ख़तरनाक हालात थे, लेकिन सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला ने इस मामले की संगीनी को महसूस किया कि अगर ज़रा भी इससे बेतवज्जुही बरती गई तो सख्त नुकसान हो सकता है। इसलिए लश्कर भेजा और लश्कर ने मुकाबला किया और बहुत से सहाबे के नाम शहीद हुए, लेकिन मुसैलमा कज़्ज़ाब को जहन्नम रसीद किया गया और उसके साथियों को मारा गया, उनको जहन्नम रसीद किया गया। इसीलिए ये बात कही जाती है कि अगर बाद के ज़माने में भी झूठे मुद्दईयाने नबूवत खड़े होंगे तो जो सुन्नत सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ की थी वो आज के दौर में फिर ज़िंदा और ताज़ा की जाएगी, उनका मुकाबला किया जाए और उनके ख़िलाफ़ किसी तरह की कोई कमज़ोरी, किसी तरह की कोई बुजदिली, किसी तरह की कोई नामर्दी इख्तियार नहीं की जाएगी। पूरी ताकत के साथ, पूरी कुव्वत के साथ, पूरे अज़्म हिम्मत के साथ, पूरे इरादे के साथ, पूरी शहामत और शजाअत के साथ और जान और माल खर्च कर देने के जज्बे के साथ इस फितने का मुकाबला किया जाएगा। पीछे न हटिए, घबराइए नहीं। ये ना हो कि उलमाए किराम पर पत्थर बरसा दिए गए तो हम डर जाएं। कुछ शकील इब्न हनीफ के मानने वाले चंद उलमा को निशाना बनाने लगे तो हम घबरा जाएं। कभी भी फितनों के मुकाबला करते वक्त, फितनों से मुकाबला करते हुए कभी भी हालात आए तो उनसे घबराना नहीं चाहिए, बल्कि उन हालात का मर्दाना वार मुकाबला करने की अपने अंदर जसारत पैदा करनी चाहिए। हमेशा याद रखिए, बुजदिली ईमान के साथ जमा नहीं हो सकती, या ईमान रहेगा या बुजदिली रहेगी। ईमान और बुजदिली एक साथ इकट्ठा नहीं हो सकते। हमें पूरी हिम्मत के साथ, पूरी जुरत के साथ गुफ्तगू करनी चाहिए उन ताकतों से भी जो ताकतें झूठे मुद्दईयाने नबूवत की पुष्पनाही करती हैं, उन ताकतों से भी जो माल खर्च करती हैं, जो असबाब लगाती हैं,
ये शकील इबन हनीफ का फितना, ये गौहर शाही फितना, ये कादियानियत का फितना, ये बाबियत का फितना, ये बहाईयत का फितना, ये अपने जोर पर नहीं फैल रहे हैं, इनके पीछे दुश्मनान दीन के माल व असबाब की ताकत है, उनकी फंडिंग है, उनके उनकी उनकी हुकूमतों की पुश्त पनाही है। आज कादियानियों के जो की आलो औलाद, कादियानी की आलो औलाद, उसकी जुर्रियत कहाँ पना ली हुई है? उन्हीं मुल्कों में जो लोग इस्लाम दुश्मन ताकतें कहलाते हैं, उन्हीं मुल्कों में जहाँ से इस्लाम और मुसलमानों के खिलाफ मंसूबे बनाए जाते हैं, वहीं उनको पना मिल रही है, वहीं से उनकी किफालत हो रही है, वहीं से उनको उनको मजबूत बनाया जा रहा है। शकील इब्न हनीफ का फितना भी कहाँ से उसको पानी मिल रहा है ये बताने की ज़रूरत नहीं है। हमेशा मुसलमानों में इंतशार पैदा करने के लिए ऐसे लोगों को खड़ा किया जाता है और उनकी पुष्पनाही की जाती है और पैसों के ज़रिए उनको मजबूती फराहम की जाती है, और फिर जो उनके खिलाफ खड़े होते हैं उन पर भी यलगार होती है। लेकिन याद रखिए कि बाहिम्मत लोग यलगार से और ताकतों से और कुव्वतों से नहीं डरते, उनके दिल में अगर खौफ होता है तो सिर्फ एक अल्लाह का खौफ होता है। ये समझना कि इनके साथ फुला ताकत है, इनके साथ फुला कुव्वत है, इसलिए हम खामोश बैठ जाएं, इसलिए हम पीछे हट जाएं, इसलिए हम मुकाबले से कतरा जाएं, ये बहुत ही बुजदिली की बात है। बल्कि मैं यहाँ तक कहता हूँ कि ये अपने आका से बेवफाई की बात है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ बेवफाई की बात है। किसी उम्मती को इतना बेगैरत नहीं होना चाहिए कि दिन दहाड़े खत्म नबूवत पर डाका डाला जा रहा हो और हम अपनी आफियत गाहों में चले जाएं, हम थोड़े से खतरे की वजह से पीछे हट जाएं, हम थोड़े से दबाव की वजह से पीछे हट जाएं, जेल के सलाखों से डर जाएं, हम अपनी जान के खतरे की वजह से पीछे हट जाएं। अल्लाह के बंदो, अगर इस राह में जान का नजराना भी पेश कर दिया जाए तो ये किस कदर खुशकिस्मती की बात है, ये किस कदर खुशनसीबी की बात है। कल क़यामत के दिन कोई तो पूछेगा कि तुमने अपनी जान किसके लिए लुटाई थी, हम सर झुका के कहेंगे कि आप ही की इज्जत और नामूस के खातिर मारे गए थे। हमेशा याद रखिए कि जुरत और हिम्मत के साथ कौमें आगे बढ़ती हैं अपने अकीदे की हिफाजत के लिए, अपने दीन की हिफाजत के लिए, अपनी शरीयत की हिफाजत के लिए, अपने पाक कलाम की हिफाजत के लिए, अपने पाक पैगंबर की नामूस और इज्जत की हिफाजत के लिए हमें पुरअज़्म होना चाहिए, हमें बाहिम्मत होना चाहिए। एक मामूली शख्स था अलमदीन नाम का, जिसने गुस्ताखी रसूल के सिलसिले में एक बहुत ही जुरतमंदाना इकदाम किया था और एक गुस्ताखी रसूल को कत्ल किया था। उस ज़माने में उस पर मुकदमा चला, अंग्रेज़ों का दौर था, और वही अताउल्ला शाह बुखारी थे जिनकी तकरीर से मुतासिर होकर उस शख्स ने यह कदम उठाया था। तांगा चलाने वाला शख्स था, गरीब, बिल्कुल जाहिल, कुछ पढ़ा लिखा नहीं, लेकिन उसके दिल में मोहब्बत रसूल किस दर्जे की थी। तकरीर से मुतासिर हुआ और बहुत ही जुरतमंदाना कदम उसने उठाया। उस ज़माने के जितने मुस्लिम वकला थे वो सब उसका मुकदमा लड़ने के लिए आए, अदालत में पेश हुए कि इस शख्स ने नामों से रिसालत के लिए ऐसा बड़ा कदम उठाया है तो हम इसकी तरफ से पेश होंगे। अल्लामा इकबाल जैसे शख्स भी चल कर आए और उन्होंने मुकदमा लड़ना चाहा। अल्लामा इकबाल और उस ज़माने के चोटी के लोग, वो ज़माना ऐसा था कि मुल्क में बहुत ही नामवर मुस्लिम वकला थे, सब जमा हुए और उसका केस लड़ने के लिए मेहनत शुरू की। एक वकील साहब ने मशवरा दिया कि देखो, जब तुम अदालत में पेश होगे तो एक जुमला कह देना कि जिस वक्त मैंने ये कदम उठाया, गुस्ताख़ रसूल को कत्ल किया, उस वक्त मैं होश हवास में नहीं था, मुझ पर एक जुनून की कैफियत तारी हो गई थी, एक मदहोशी की कैफियत तारी हो गई थी, एक जुनून, पागलपन, दीवानगी जैसी कैफियत थी, उसमें मैंने ये कदम उठाया, बस तुम इतना कह देना, उसके बाद हम सब सवाल लेंगे। जब अदालत में उस शख्स की पेशी हुई, जज ने पूछा तुमने ये हरकत की है, उसने सर फख्र से ऊंचा करके कहा हाँ मैंने ये किया है। जज ने पूछा तुमने होश हवास में किया है,
तो मुस्कुराया और उसने कहा कि बाज मुसलमान भाइयों ने, वकीलों ने मुझको ये मशवरा दिया कि मैं आपके सामने अदालत में ये कह दूं कि मुझ पर दीवानगी तारी थी, मैंने जुनून के हालत में ये इकदाम किया है, लेकिन जज साहब सुन लीजिए, मैंने ज़िंदगी में एक ही काम अकलमंदी का किया है, कैसे कह दूं कि मैंने जुनून की हालत में किया है, एक ही काम मैंने अकलमंदी का किया है। और मैं इस बात का ऐलान करता हूं कि अगर आज के बाद मैं फिर जिंदा रहा और खुदा न खास्ता किसी ने मेरे पैगंबर की शान में गुस्ताखी की, तो या वो नहीं रहेगा या मैं नहीं रहूंगा। ये जज्बा था उस शख्स का जो तांगा चलाने वाला है, गरीब है, मुफलिस है, बेपढ़ा लिखा है। अगर हम पढ़े लिखे होकर उलूम नबूवत हासिल करके हम बड़ी बड़ी मसनदों पर बैठकर फिर बुजदिली का शिकार हों, तो हमें ये कहने में कोई आर नहीं है कि एक तरह से हम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ बेवफाई का मामला करते हैं। ये चीज हमारे अंदर नहीं आनी चाहिए। चारों तरफ से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खत्म नबूवत पर यलगार की जा रही है। एक तरफ कादियानी मेहनत कर रहे हैं और जबरदस्त मेहनत कर रहे हैं, जबरदस्त। हम अपने अपनी ख्वाबगाहों में, आफियत गाहों में हम समझ रहे हैं सब ठीक है, हालांकि वो हर दिन की सतह पर मेहनत कर रहे हैं। हजारों लोग आज भी दुनिया में कादियानी हैं, गलत अकीदे को मानने वाले, गलत रास्ते पर चलने वाले, गलत चीजों को इख्तियार करने वाले, झूठी नबूवत का प्रचार कर रहे हैं। एक बात याद आ गई, वो सुना दूं फिर आपको आगे बढ़ता हूं। जिस जमाने में गुलाम अहमद कादियानी के मानने वाले बहुत मेहनत कर रहे थे, आज भी करते हैं, उस जमाने में ज्यादा कर रहे थे, तो किसी गैर मुस्लिम के यहां, जो मुसलमानों के इलाके में दुकान जिसकी थी, उसके यहां चंद कादियानी मुबल्लिग पहुंचे और जाकर उसकी तश्कील करने लगे, ये समझ कर कि ये मुसलमान है। तो उसको समझाने लगे कि मिर्ज़ा गुलाम अहमद ऐसे थे, वो भी नबी थे, फला, जो उनका तरीक़ा होता है। वो देर तक सुनता रहा, उनको अंदाज़ा नहीं हुआ कि ये हिंदू है, गैर मुस्लिम है। वो समझ रहे थे कि सब यहाँ मुसलमानों की दुकानें हैं, तो ये भी वो सुनता रहा। जब ये कह चुके तो उस गैर मुस्लिम ने कितनी खूबसूरत बात कही, चूँकि मुसलमानों की आबादी में रहता था, समझ थी, उनसे कहने लगा कि अल्लाह के बंदो, मुझ पर तुम कहाँ मेहनत कर रहे हो, अब तक मैंने सच्ची नबूवत ही को नहीं माना तो झूठी नबूवत को कहाँ से मानूंगा। मैंने अब तक सच्ची नबूवत ही को नहीं माना, झूठी को कहाँ से मानूंगा। गुलाम अहमद का एक बेटा था, उस जमाने में स्कूल में दाखिल हुआ, तो जब पहला दिन होता है स्कूल का तो बच्चों से पूछा जाता है ना, नाम क्या है, बाप का नाम क्या है, वालिद क्या करते हैं, तो सबसे पूछा जा रहा था। गुलाम अहमद कादियानी के बेटे का नंबर आया तो उससे पूछा, टीचर ने क्या नाम है, कहा फलां, बाप का नाम ये, तुम्हारे अब्बा क्या करते हैं। अब्बा क्या करते हैं, ये तो बड़ा नाजुक सवाल था। तो थोड़ी देर वो सोचता रहा, छोटे ही था ना, थोड़ी देर सोचता रहा, उसके बाद कहने लगा नबूवत का कारोबार करते हैं, नबूवत का कारोबार करते। और ठीक ही कहा, कारोबारी था। तो ये जो कादियानी हैं, एक तरफ इनकी मेहनत हो रही है, दूसरी तरफ शकील इब्न हनीफ, ये भी झूठा मुद्दई नबूवत है, समझ लीजिए, झूठा मुद्दई नबूवत है, इसलिए कि ये दो दावे करता है, एक दावा इसका भी नहीं है, इसके दो दावे। एक दावा तो इसका ये है कि मैं मेहदी हूँ, मेहदी पैगंबर नहीं, मेहदी तो उम्मत में होंगे। अगर कोई शख्स महदवियत का दावा करता है तो ये नबूवत का दावा नहीं, लेकिन ये शख्स इससे एक कदम आगे बढ़कर कहता है कि मैं मसीह हूँ, यानी ईसा इब्न मरियम हूँ। ईसा अपने आप को ये कहता है, मसीह, दोनों कहता है, मैं मेहदी भी हूँ, मैं मसीह भी हूँ, दो दावे। अच्छा, ये भी कादियानी की तरह ये नहीं समझ सका कि जो मेहदी होगा वो ईसा कैसे हो जाएगा, जो ईसा होगा वो मेहदी कैसे हो जाएगा, इसलिए कि एक आदमी में दो रूहें कैसे आ जाएंगी। अगर सिर्फ कहता कि मेहदी हूँ तब भी किसी दर्जे में चल जाता, लेकिन कह रहा है मैं मेहदी भी हूँ और मैं ईसा भी हूँ, दो दावे कर रहा है।
और नाम है शकील इब्न हनीफ। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खबर दी थी मेहदी मेरी नस्ल से होंगे, नाम उनका मोहम्मद होगा, उनके वालिद का नाम अब्दुल्ला होगा और उनकी खिलाफत ज़मीन में कायम होगी। 7 साल तक वो खलीफा रहेंगे, उसके बाद उनका विसाल होगा, ईसा अलैहि सलाम के ज़माने में होंगे और दज्जाल का फितना उनके दौर में ख़त्म होगा, अमन अमान कायम होगा, वगैरह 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 बशारतें और अलामतें और निशानियाँ सब अहादीस में मौजूद हैं। लेकिन ये बेचारा बंदा, ये तो ना ख़ानदान नबूवत से है, न इसका नाम मोहम्मद है, शकील नाम है, अब्बा का नाम अब्दुल्ला के बजाय हनीफ है, शकील इब्न हनीफ। उसके बाद ये भी समझ लीजिए कि इसको दावा करते हुए 12 साल तकरीबन हो चुका होगा। अब तक तो हजरत की खिलाफत गांव में भी कायम नहीं हुई है, कहीं दुनिया में खिलाफत कायम होने की बात तो बहुत दूर की बात है। मेहदी हूँ, मेहदी की खिलाफत कायम होगी। फिर कहता है ईसा हूँ, और ये झूठा दावे नबूवत है, झूठा दावे नबूवत है। ईसा अलैहिस्सलाम पैदा नहीं होंगे, वो दोबारा नाजिल होंगे। ईसा अलैहिस्सलाम को आसमानों पर उठा लिया गया है। ये सब बातें हदीस से साबित हैं कि ईसा अलैहिस्सलाम को ज़िंदा आसमानों पर उठाया गया है और वो ज़िंदा हैं। वो फिर क़यामत के करीब तशरीफ़ लाएंगे, नाजिल होंगे। लफ्ज़ याद रखना, आपको सिखा रहा हूँ और ये बारीक बात है लेकिन अकीदे से ताल्लुक़ है, इसलिए इसको याद रखिए। हज़रत मेहदी अलैहिस्सलाम ज़ाहिर होंगे, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम नाजिल होंगे। हज़रत मेहदी का ज़ुहूर होगा और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का नुज़ूल होगा। याद रखिएगा, हज़रत मेहदी का ज़ुहूर होगा, हज़रत ईसा का नुज़ूल होगा। वो बाज़ाब्ता आसमान से उतरेंगे, फरिश्तों के कंधे पर हाथ रखे हुए होंगे, जर्द चादर ओढ़े हुए होंगे और आसमान से उतरते हुए लोग उनको देखेंगे और वो दमिश्क की मस्जिद के मशरिकी मीनार पर उतारे जाएंगे। फिर वो मस्जिद में आएंगे और लोगों से मुलाकात करेंगे और फिर वो बुखारी में रिवायत है यकसिरुस्सलीब, ये जो ईसाइयों का निशान है इसको तोड़ देंगे, यक्तुलुल्खिंजीर खिंजीर को कत्ल कर देंगे, जिज़िये को साक़ित कर देंगे, दज्जाल को मार डालेंगे और उनके ज़माने में हर तरफ अमन अमान फैल जाएगा, हर तरफ सुकून और खुशहाली आ जाएगी। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के दौर में हर तरफ अमन और इत्मीनान होगा और बहुत बड़ी तादाद में जो ईसाई उस वक्त होंगे जो गुमराह हैं वो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के हाथ पर ईमान ले आएंगे और सब मोमिन हो जाएंगे, यानी सच्चे पक्के मुसलमान बन जाएंगे। आज जो ईसाई हैं वो तो गलत रास्ते पर चले गए, वो शिर्क के रास्ते पर चले गए, वो हज़रत ईसा को भी खुदा कहने लगे, इब्नुल्लाह कहने लगे, 3 खुदाओं को मानने लगे, कहते हैं बाप बेटा रूहुल कुदस या कहते हैं बाप बेटा और मरियम, इन तीनों को खुदा का दर्जा देते हैं। इसी से कुरान ने रोका था और कहा था ला तकूलु सलासा इंतहु खैरल लकुम, 3 खुदा न कहो, खुदाई में किसी को शरीक न करो, इस बात से रुक जाओ, यही तुम्हारे लिए बेहतर है। अल्लाह ताला को एक मानो, यकीन मानिए। हज़रत ईसा के मानने वाले, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की तरफ अपनी नस्बत करने वाले जो आज ईसाई दुनिया में, वो अपने आप को मुवहिद कहते हैं कि हम तौहीद वाली कौम हैं। यहूदी अपने आप को मुवहिद कहते हैं कि हम तौहीद वाली कौम हैं। लेकिन इस दुनिया में, इस कायनात में, इस रूए ज़मीन पर, आसमान के नीचे ज़मीन के ऊपर अगर कोई कौम, कोई उम्मत, कोई जमात खालिस तौहीद के ऊपर कायम है तो अल्लाह के फजल व करम से वो सिर्फ हम मुसलमान हैं। पूरी दुनिया में खालिस तौहीद पर सिवाय हमारे कोई दूसरी कौम नहीं। ईसाइयों ने भी खुदाई में शरीक मान लिया, यहूदियों ने भी खुदाई में शरीक मान लिया, उज़ैर को खुदा का बेटा कहने लगे, ईसाइयों ने ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह का बेटा कहा और तमाम पैगंबरों से उनका मर्तबा बुलंद करार देने लगे। और हज़रत ईसा की जो बशारत थी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में उसको ठुकरा दिया,
हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने बशारत दी थी, मुबश्शिरन बिरसूलिन यती मिन बाद इस्मुहु अहमद, मेरे बाद एक पैगंबर आएंगे जिनका नाम अहमद होगा, यानी हमारे आका हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिनका एक नाम अहमद भी है, हुजूर तशरीफ़ लाएंगे। हज़रत ईसा ने बशारत दी थी, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने खुशखबरी सुनाई थी, इसीलिए हमारे आका ने फरमाया था कि अना दावतु अबी इब्राहिम व बिशारतु अखी ईसा व रुया उम्मी। तीन बातें इरशाद फरमाई कि मैं अपने वालिद इब्राहिम की दुआ हूँ, यानी हज़रत इब्राहिम ने अल्लाह से मांगा था एक पैगंबर मेरी नस्ल में पैदा फरमा, और मैं अपने भाई ईसा की बशारत हूँ, उन्होंने खुशखबरी सुनाई थी, और मैं अपनी माँ हज़रत आमना का ख्वाब हूँ कि हज़रत आमना ने ख्वाब देखा था कि उनके यहाँ एक ऐसा बच्चा पैदा होगा जो कायनात को नूर और रहमत से भर देगा। हज़रत आमना ने ख्वाब देखा था, फरमाया रुया उम्मी, मैं अपनी माँ का ख्वाब हूँ, मैं अपनी माँ का ख्वाब हूँ। हज़रत आमना को मुख्तलिफ़ किस्म की बशारतें दिखाई गई थी, दी गई थी, यहाँ तक के हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर जो आसार थे, जो अलामतें थीं, और पैदाइश के वक्त जो कुछ चीज़ें ज़ाहिर हुई, और पैदाइश के बाद आपके मकाम व मर्तबे की बुलंदी की जो चीज़ें ज़ाहिर हुई, उनको देखकर आपके दादा अब्दुल मुत्तलिब जो कुरैश के सरदार, मक्के के सरदार, बहुत ही जहादीदा शख्स थे, वो भी उस छोटी सी उम्र में हुजूर को देखकर ये कहते थे कि मेरे इस बेटे की बहुत बड़ी शान होगी। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब का तख्त खाने काबा के साए में बिछाया जाता था, जिस पर उनके अलावा कोई बैठ नहीं सकता था। कभी हज़रत खेलते खेलते तख्त पर चढ़ने लगते थे तो लोग उनको उतारते थे। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब कहते थे कि दा लिबनी हाजा फ़इन्नली इबनी हाजा शअनन, मेरे इस बच्चे को छोड़ दो, इसलिए कि मेरे इस बच्चे की अनकरीब अजीब व गरीब शान होगी। अल्लाह ताला इनके ज़रिए दुनिया को नूर से जगमगा देगा। इन्नली इब्नी हाजा शअनन, मेरे इस बच्चे की बहुत बड़ी शान होगी। उस ज़माने में जबकि आप बिल्कुल छोटे से हैं, बचपन की उम्र है, तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने की खुशखबरी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने दी, मगर ईसाइयों ने हुजूर को ठुकरा दिया, आपकी नबूवत को तस्लीम नहीं किया, और आज भी हुजूर की नबूवत के खिलाफ कोशिशें करते हैं, और जो मुखालिफ कुव्वतें, जो झूठे मुद्दईया ने नबूवत खड़े होते हैं, आम तरीक़े पर उनकी पुश्तपनाही ये लोग करते हैं, आम तरीक़े पर ये लोग पुष्पनाही करते हैं, इसलिए कि इस्लाम की दुश्मनी इनकी और यहूदियों के दिल में घुसी हुई है, बदतरीन दुश्मन बने हुए हैं। इस वक्त मुसलमानों के खिलाफ यहूदियों की ज़िहानत और ईसाइयों का सरमाया दोनों इस्तेमाल किए जाते हैं, दोनों इस्तेमाल किए जाते हैं, हर तरफ से इस्लाम के पीछे लोग लगे हुए हैं। इस मुल्क में भी तमाम ताकतें फ़िरका परस्त अनासिर इस्लाम और मुसलमानों के पीछे, दुनिया में भी यहूदियत हो, ईसाइयत हो, दूसरे और तबकात हों, वो सब मुसलमानों से दुश्मनी करते हैं, इस्लाम के पीछे लगते हैं, इस्लाम की मुखालफत की जाती है। दुनिया में इस्लाम को दहशतगर्दी का मज़हब कहा जाता है। समझ लीजिए, जिस दीन में ताकत है, जिस दीन के पास बेहतरीन निज़ाम है, जो दीन तमाम अदियान से और तमाम निज़ामों से बालातर है, जिस दीन में सर उठाकर जीने की ताकत है, जिसके नज़रियात का मुकाबला दुनिया में कोई नहीं कर सकता, उसी दीन की मुखालफत की जाती है, उसी दीन को अपनी राह की रुकावट समझा जाता है। और यहाँ ठहर कर एक बात आपसे कह दूँ कि ये जो बात है कि ईसाई भी हमारे पीछे, यहूदी भी हमारे पीछे, फ़िरका परस्त लोग भी हमारे पीछे, फलां भी हमारे पीछे, फलां भी हमारे पीछे, इससे खौफज़दा मत होइए, बल्कि एहसास शुक्र अपने दिल में पैदा कीजिए कि ये सब पीछे हैं, इस्लाम और मुसलमान आगे हैं। ये है इसमें नुक्ते की बात कि ये सब पीछे हैं, जितने लोग हमारे पीछे लगे हुए हैं ये सब हमारे पीछे हैं, आगे हमारे कोई नहीं है। इस्लाम हर ज़माने का दीन है, और इस्लाम ही ताअबद बाकी रहने वाला दीन है। दुनिया में मुख्तलिफ नज़रियात उठे,
बर्पा हुए, बहुत ताकत के साथ आए और उन्होंने मुल्कों की तकदीर को पलट दिया। लोगों ने यह समझा कि अब शायद इस निजाम के आगे कोई मजहब जी नहीं सकेगा और उनकी आधी इस तरह उठी कि मुल्कों का चिराग गुल कर गई। लोगों ने इस्लाम के बारे में भी यह ख्याल किया कि शायद ये भी इस आधी में बह जाएगा और मुसलमान भी मिट जाएंगे। लेकिन दुनिया ने देखा कि कम्युनिज्म हो, सोशलिज्म हो, कैपिटलिज्म हो या दुनिया के मुख्तलिफ नजरियात हो जिन्होंने मुल्कों पर हुक्मरानी की, वो तमाम नजरियात अपनी मौत मर गए। इस्लाम कल भी जिंदा था, आज भी ताबिंदा है। ये इस्लाम की कुव्वत है और ये खुदा के वादे और खुदा ताला की तरफ से बयान की हुई बात की सदाकत है कि युरीदून अन युतफिउ नूरल्लाहि बिअफवाहिहिम वल्लाहु मुतिम्मु नूरिहि वलव करिहल काफिरून। नूर खुदा है, कुफ्र की हरकत पे खंदजन फूंकों से ये चिराग बुझाया न जाए। इस्लाम एक अजली और अबदी सदाकत है, इसके मुकाबले में आने वाले टूटेंगे। इस्लाम नहीं मिटने वाला, इस्लाम बर्बाद नहीं होने वाला, इस्लाम को दुनिया से खत्म नहीं किया जा सकता। दुनिया में जितनी ताकतें मुसलमानों और इस्लाम के पीछे लगी हुई हैं वो अपना तमाम जोर, अपनी तमाम कुव्वत खर्च कर लें, लेकिन इस्लाम मिटेगा नहीं। याद रखिए, इस्लाम मिटेगा नहीं। मुफक्किर इस्लाम मौलाना अबुल हसन अली नदवी, जिनका आज योम वफात भी है, 31 दिसंबर को उनकी वफात हुई थी 1999 में, आज से 23 साल पहले, आखिरी दिन था साल का, रमज़ान का महीना था, जुमा का दिन था, आखिरी जुमा था, आखिरी अशरा रमज़ानुल मुबारक का, और वो जुमा के लिए गुस्ल करके तैयार हुए, मस्जिद जाने वाले थे, कपड़े पहने, शेरवानी पहनी, मामूल के मुताबिक कुरान मजीद लिया और तिलावत शुरू की। अभी कुरान मजीद पढ़ रहे थे, सूरह यासीन पढ़ रहे थे और अंदाज़ा ये है कि इस आयत तक पहुँचे थे, फबशिरहु बिमग़फ़िरतिन व अजरिन करीम, बस अल्लाह की तरफ से बुलावा आया, वहीं पहलू के बल गिरे और अल्लाह को प्यारे हो गए। जाने को सब जाते हैं मगर इस शान से कौन जाता है, जाने को सब जाते हैं मगर इस एहतमाम से खुदा की बारगाह में कौन हाजिर होता है। नहा धोकर गुस्ल करके रमज़ान में, आखिरी अशरे में, आखिरी जुमा को और कुरान की तिलावत करते हुए, सूरह यासीन शरीफ पढ़ते हुए, मौलाना अबुल हसन अली नदवी बहुत बड़े आलिम, बहुत बड़े बुजुर्ग थे। अल्लाह ने उनके ज़रिए दीन का अजीम शान काम लिया, अल्लाह ने उनको अरब व अजम में अजमत अता की, अरब उनके आगे झुकते थे, यहाँ तक के खाने काबा की चाबी उनके हवाले की गई। और ख़ुद उन्होंने एक बार ये बात कही थी, बात आई है तो सुना देता हूँ। एक दफ़ा अपने शागिर्दों से, तलबा से खिताब करते हुए कहा और कहते कहते रोने लगे, फरमाया कि अगर कोई मुझसे ये पूछे कि आपकी ज़िंदगी में सबसे ज़्यादा खुशी का वक्त कब आया, तो मैं ये कहूँगा कि मैं हज के लिए गया हुआ था और मस्जिद हराम में था, जुमा का दिन था, लाखों का मजमा था और इमाम हरम, मस्जिद हराम के इमाम व खतीब, खाने काबा के साये में मिंबर पर जलवा अफरोज लाखों के उस मजमे से खिताब कर रहे थे और पूरी दुनिया के मुसलमानों के लिए जुमा का वो खुतबा नशर हो रहा है और तकरीर करते हुए इमाम हरम ने खाने काबा के ज़ेर साया अपने खुतबे में ये कहा कि दुनिया के एक बड़े आलिम ने अपनी किताब में ये बात लिखी है। हवाले के तौर पर उन्होंने एक तहरीर पढ़कर सुनानी शुरू की। जब उन्होंने 2-3 सतरें पढ़ी तो मुझको ये ख्याल हुआ कि ये मेरी ही एक किताब की इबारत सुना रहे हैं, मेरी किताब से एक इबारत नकल करके खाने काबा के साये में इमाम हरम, जो अरबी नस्ल है, वो मेरी तहरीर पेश कर रहा है हवाले और सनद के तौर पर। उन्होंने पूरी तहरीर वो पूरा इक्तिबास पढ़कर सुनाया। कहते हैं कि सुनते सुनते मेरी आंखों से आंसू जारी हो गए कि मैं एक गांव का, हिंदुस्तान के एक छोटे से गांव का रहने वाला हूं, लेकिन अल्लाह ने मुझको इज्जत का ये मकाम अता किया कि आज लाखों के इस इज्तिमा में, हरम काबा में, खाने काबा के जेर साया अरबियों नस्ल इमाम इस हकीर की किताब की इबारत हवाले के तौर पर पेश करता है। ये इज्जत का मकाम अल्लाह ने उनको अता किया। अब सुनिए, वो कभी कभी ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के, जिसके वो सदर आले कदर थे, बड़े जलसों से खिताब करते हुए एक बात कहते थे
जो मुल्क के इन मुश्किल हालात पे बहुत तसल्ली की है। वो फरमाते थे, मुसलमानों इस बात को कान खोल कर सुन लो कि इस मुल्क में इस्लाम अल्लाह की तकदीर से आया है, रहने के लिए आया है, इस मुल्क से जाने के लिए नहीं आया है। इस मुल्क में रहने के लिए आया है, इस मुल्क से जाने के लिए नहीं आया है। इस्लाम इस्लाम और इस सरजमीन का अटूट रिश्ता है, वो हमेशा कायम रहने वाला है। इसलिए ये समझना कि मुसलमान मिट जाएंगे, मुसलमान बर्बाद हो जाएंगे, फिरका परस्त चुन चुन कर मुसलमानों को हलाक कर देंगे, इस मुल्क में इस्लाम का मुस्तकबिल नहीं, मुसलमानों का मुस्तकबिल नहीं, ये खाम ख्याली है। याद रखना, बातिल की ताकतों को मच्छर के पर से भी ज़्यादा खुदा की निगाह में कोई है, मच्छर के पर के बराबर भी खुदा की निगाह में कोई मकाम नहीं। जब वो चाहेगा उलट पलट कर रख देगा। ये बात अपने दिल में बसा लीजिए। खैर, जो बात मैं अर्ज कर रहा था वो ये कि जो जो ताकतें इस्लाम के मुकाबिल में आएंगी उनको मिटाया जाएगा। एक ज़माना था जब अंग्रेज इस मुल्क पर काबिज हुए और ऐसी सूरत हाल बना दी गई थी कि लोग महसूस करते थे कि अब मदारिस नहीं चल सकेंगे, अब यहाँ दीनी काम नहीं हो सकेंगे, अब यहाँ किसी तरह की कोई दावती मेहनत नहीं हो सकेगी। कुरान के लाखों नुस्खे अंग्रेज़ों ने जलाए इसलिए ताकि कुरान से इस उम्मत का रिश्ता तोड़ दिया जाए, मगर अपने मंसूबे में कामयाब न हो सके। उस ज़माने में मिशनरीज आती थी बड़े बड़े वफ्द ईसाइयों के, जो मुसलमानों को बहका कर फुसला कर मुर्तद करते थे। ये जो आज इर्तदाद की लहर चल रही है ये कोई नई नहीं है, अंग्रेज़ों ने इस पर बहुत पहले काम किया है। ये जो बात के लोग कर रहे हैं ये सब उन्हीं के मुरीद लोग हैं, ये सब उन्हीं के हाथ पर बैठ हुए हैं, इसीलिए थोड़े थोड़े वक्फे से जाते भी रहते हैं उधर, कि उधर से फिर हिदायतें पीर साहब से लेके चले आएँ। तो ये जो है उसी नज़रिए पर चल रहे हैं। और उस ज़माने में भी अंग्रेज़ों ने सैकड़ों हज़ारों मुसलमानों को मुर्तद बनाया, कमज़ोर मुसलमानों को पकड़ते थे और उन पर मेहनत करते थे, यहाँ तक के अकायद में उन शक पैदा करते थे और फिर उनको ईसाई बनाते थे अपने मज़हब में। कितने पिछड़े समाज के लोग उनको इन्होंने ईसाई बनाए और ज़बरदस्त मुनाजरे हुए। उस ज़माने के हमारे उलमा ने इनका मुकाबला किया, इनका मुकाबला किया। चूँकि बात निकली है तो शायद ये वाक़या सुनाना मुनासिब होगा कि उस ज़माने में एक मर्तबा बहुत बड़ा एक ईसाई पादरी अपनी पूरी जमात के साथ तबलीग के लिए आया, और जब वो दिल्ली पहुंचा तो उसने ये कहा कि मुसलमानों का जो सबसे बड़ा आलिम हो उससे मैं मुनाजरा करूँगा, उससे मैं बहस करूँगा। उस ज़माने में सबसे बड़े आलिम थे हज़रत शाह अब्दुल अज़ीज़ रहमतुल्लाह अलैह, वो मुकाबले के लिए आए, मुनाजरे के लिए आए, और उसने अजीब व गरीब सवाल किए, ध्यान से सुनिएगा, और हज़रत ने कैसा जवाब दिया वो भी सुनिए। उसने ये कहा कि आप ये दावा करते हैं इन मुसलमान कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे बड़े पैगंबर हैं और अल्लाह के सबसे बड़े महबूब हैं। हम कहते हैं नहीं, ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के सबसे बड़े पैगंबर हैं, अल्लाह के महबूब हैं। और इसकी दलील ये है कि देखो, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे हज़रत हुसैन थे, जिनको करबला के मैदान में मज़लूमाना तरीके से शहीद होना पड़ा, उनको लोगों ने शहीद कर दिया। अगर तुम ये कहते हो कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के महबूब थे, तो उनके नवासे हज़रत हुसैन वो हुजूर को महबूब थे, तो अल्लाह के पैगंबर ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह से कहकर अपने नवासे को बचा क्यों नहीं लिया? अल्लाह से कहते कि मेरे नवासे को बचा लीजिए, अल्लाह ताला बचा लेता। ये उसने इश्काल किया, एतराज़ किया, ऐसे सब सवाल करते थे, ये इसने इश्काल किया। हज़रत शाह अब्दुल अज़ीज़ ने कैसा खूबसूरत जवाब दिया, कहने लगे कि मियाँ, हमारे हजरत ने अल्लाह से कहा कि नवासे पर मुश्किल वक्त है, उसको बचा लीजिए, मगर वहाँ से ये जवाब आया कि आप अपने नवासे की बात कह रहे हैं, उधर हमारे बेटे को लोग सूली पर चढ़ा रहे हैं। नहीं समझे? अरे औरंगाबाद वालों, कुछ तो अकल है, उनका अकीदा उन्हीं पर पलट दिया कि वो कहते हैं ईसा अलैहिस्सलाम क्या हैं, अल्लाह के बेटे हैं, और दूसरी तरफ कहते हैं कि उनको सूली दे दी गई। हम तो कहते हैं कि सूली नहीं हुई,
अल्लाह ने उनको जिंदा आसमानों पर उठा लिया, ये हमारा अकीदा है। लेकिन ईसाई ये कहते हैं कि हमारी तरफ से हजरत ईसा सूली पर लटक गए, इसीलिए अब हम जो भी गुनाह करेंगे हमको कुछ होने वाला नहीं है, इसलिए कि वो हमारी तरफ से कुर्बानी दे चुके। तो ये उनका अकीदा है। तो इन्होंने पलट दिया, कहा कि अल्लाह के बेटे तुम कहते हो, तो उधर से ये जवाब आया। फिर उसने दूसरा सवाल किया और ये बहुत नाजुक, आपको भी समझना आसान नहीं होगा, ध्यान से सुनिए। उसने पूछा कि ये तो बताइए कि अगर कोई शख्स कहीं जा रहा है और वो रास्ता भटक गया, अब वो रास्ते की तलाश में है, चलता जा रहा है, एक दरख्त तक पहुंचता है, उस दरख्त के नीचे एक शख्स सो रहा है और एक शख्स जागा हुआ उसके पास बैठा है, तो जो रास्ता भूल गया है वो रास्ता किससे मालूम करेगा? सोए हुए से मालूम करेगा कि जागे हुए से मालूम करेगा? आप लोगों से अगर मैं पूछूं कि किससे मालूम करेगा, आप लोग क्या कहेंगे? जागे हुए से। हर आदमी कहेगा कि भाई जागे हुए से। लेकिन इसकी नज़ाकत समझिए, हमारे अकीदे के मुताबिक हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया से तशरीफ़ ले गए और अब कब्र में आराम फरमा रहे हैं, और हमारे अकीदे के मुताबिक ईसा अलैहिस्सलाम जिंदा हैं, आसमानों पर उठा लिए गए हैं। वो ये कहलवाना चाहता था कि जागे हुए से रास्ता पूछेंगे, मतलब ये कि शरीयत चलेगी ईसा अलैहिस्सलाम की, इसलिए कि वो जागे हुए हैं, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया से तशरीफ़ ले गए, वो सोए हुए हैं, इसलिए उनकी शरीयत अब नहीं चलेगी। कैसा घुमा के सवाल किया कि एक आदमी रास्ता भटक गया है, एक जगह पहुंचता है, दरख्त के नीचे दो लोग हैं, एक सोया हुआ है एक जागा हुआ है, रास्ता किससे मालूम करेगा? बस इतने ही पूछा। हज़रत शाह अब्दुल अज़ीज़ ने समझ लिया कि ये मुझसे क्या कहलवाना चाह रहा है। उन्होंने जो जवाब दिया, सुभान अल्लाह, कैसा खूबसूरत जवाब, फरमाया मियाँ वो जो शख्स जागा हुआ बैठा है वो भी इस इंतज़ार में है कि सोया हुआ उठेगा तो मैं उससे रास्ता मालूम करूँ। वो इस इंतज़ार में सोया हुआ उठेगा तो मैं उससे रास्ता मालूम करूँगा। जो जड़ थी वही काट दी और बता दिया कि पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अलावा अब किसी की शरीयत दुनिया में चलने वाली नहीं है, सिर्फ उनका रास्ता चलेगा, सिर्फ उन्हीं का तरीक़ा चलेगा, सिर्फ उन्हीं की लाई हुई शरीयत चलेगी, सिर्फ उन्हीं की सुन्नत का इत्तेबा किया जाएगा। यहाँ तक कि खुद हजरत ने फरमाया लौ काना मूसा हय्यन लमा वसिअहु इल्ला इत्तिबाई, अगर आज मूसा भी जिंदा होकर आ जाएं तो मेरी इत्तेबा के अलावा कोई चारेकार नहीं, मेरे रास्ते पर चलना होगा, मेरे तरीक़े को अपनाना होगा। आखिरी शरीयत हजरत की, नबूवत हजरत की, कुरान आपका लाया हुआ, और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो निज़ाम दिया, निज़ाम मुस्तफ़वी, सारी दुनिया की कामयाबी अगर किसी निज़ाम में है तो वही निज़ाम जिसको लेकर हमारे आका हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए। तो ये दूसरा सवाल है। तीसरा ज़रा अलग था। उसने ये कहा कि देखिए आपकी आसमानी किताब है कुरान, हमारी बाइबल है इंजील, ऐसा करते हैं कि एक आग जलाते हैं, मैं उसमें बाइबल डालता हूँ आप कुरान डालें, जो किताब जल गई वो झूठी किताब, जो किताब नहीं जली वो सच्ची किताब। हज़रत शाह अब्दुल अज़ीज़ ने उसका चेहरा देखा, क्या फिरासत थी उनकी, इरशाद फरमाया अल्लाह के बंदे तुम गुस्ताख लोग हो, तुम अपनी किताब को जलती हुई आग में डालना पसंद करोगे, हम ऐसी गुस्ताखी नहीं करते, अगर तुमको इसी तरह हक और बातिल का फैसला करना है तो आग जलाओ, तुम कूद जाओ मैं भी कूद जाता हूँ, जो जल गया वो बातिल पर, जो जी गया वो हक पर, आओ इस तरह फैसला कर लो, फैसला करना ऐसे फैसला कर लो। बस ये सुनते ही वो भागा, इसलिए कि बाइबल पर तो कोई मसाला लगा के लेकर आया था कि जिस पर आग असर नहीं करती और जिस्म पर तो कोई मसाला था नहीं, उसने सोचा होगा कि यहाँ भी जलूँगा और ऊपर तो जलना ही जलना है, तो इसलिए वहां से फर्र या फिर रू की गर्दान पड़ता हुआ गायब हो गया। इस तरह कोशिशें की गई बहकाने की, फितने बरपा करने की, मुसलमानों के ईमान पर डाका डालने की, हर जमाने में कोशिशें हुई, आज भी कोशिशें हो रही हैं, और फिर मुख्तलिफ किस्म के लोगों को खड़ा किया जा रहा है। शकील इब्न हनीफ पैदा हुआ, ये शकील इब्न हनीफ बिहार का रहने वाला है, दिल्ली से अपने फितने का उसने आगाज किया, फिर आपके औरंगाबाद को अपना मरकज़ बनाया,
और मैं आपसे, आपके उलमा से, यहाँ के रहने वाले गयूर मुसलमानों से कहना चाहता हूँ कि आपके इस इलाके का नाम झूठे मुद्दई नबूवत के साथ लिया जाता है, आपको इससे शर्म महसूस होनी चाहिए, आपको इस फितने के मुकाबले का अज़्म पैदा करना चाहिए, आपको ये जज्बा पैदा करना चाहिए कि ये जो लंबी दाढ़ियाँ रखकर, लंबे लंबे कुर्ते पहनकर और माशाल्लाह सुभान अल्लाह इंशाल्लाह कहते हुए शकील इब्ने हनीफ के हवारी मवारी आपके इर्द गिर्द, आपके महलों में, आपकी बस्तियों में चल फिर रहे हैं और झूठी झूठी नबूवत का प्रचार कर रहे हैं, आपको इन्हें पहचानना चाहिए, आपको इनका ताकुब करना चाहिए, आपको इनके फितनों से लोगों को बाखबर करना चाहिए, एक एक मुसलमान को आपको बताना चाहिए कि ये ईमान के लुटेरे हैं, ये दीन के डकैत हैं, ये झूठी झूठी नबूवत का प्रचार करने वाले खलीज और नजिस और बदतरीन खलायक लोग हैं। आपको इसके सिलसिले में अपने दिल में अज़्म पैदा करना चाहिए, आपके दिल में जज्बा आना चाहिए। आप बरसों से तमाशाई बने बैठे हुए हैं, आप क्यों नहीं ये जज्बा पैदा करते हैं कि हम इस फितने का ताकुब करेंगे और जब तक ये फितना अपनी मौत न मर जाए हम चैन से नहीं बैठेंगे। एक एक मुसलमान को हम बताएंगे असल हकीकत क्या है, एक एक मुसलमान के दिल पर हम अकीदे खत्म नबूवत को नक्श कर देंगे, एक एक मुसलमान के दिल में हम इस बात को बिठाएंगे कि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत के बाद किसी नबूवत की कोई जरूरत नहीं है, आपका लाया हुआ दीन, आपकी पहुंचाई हुई शरीयत, आपका दिया हुआ निजाम हम सब के लिए काफी और शाफी है। कयामत तक आने वाले एक एक इंसान की निजात और हिदायत उसी में मुजमर और पोशीदा है। हमें यह काम करना चाहिए, आपकी ये जिम्मेदारी है। कोई मुश्किल इस रास्ते में आए आप उसको झेलिए, कोई कुर्बानी देनी पड़े आप कुर्बानी दीजिए। अताउल्लाह शाह बुखारी जिस जमाने में कादियानियत के खिलाफ शोला बार तकरीरें कर रहे थे, उस जमाने में एक दिन स्टेज पर तकरीर करते हुए अपने 8 साल बेटे अताउल मुनिम बुखारी को उन्होंने अपने साथ खड़ा कर दिया और जोश में फरमाया कि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के की नबूवत की हिफाजत के लिए अगर आज कोई मेरे इस 8 साल बच्चे की जान मांगेगा तो इसकी भी और इसके जैसे हजारों बच्चों की जानें तहफ्फुज़ खत्म नबूवत के लिए कुर्बान है। यह जज्बा था और इस एहसास के साथ वो जीते थे। हमें भी अपने दिल में ये जज्बा लाना चाहिए कि हम झूठे मुद्दईयान नबूवत के खिलाफ मजबूती से खड़े हो जाए, कुर्बानी दें। यही वो चीज़ है जो कल क़यामत के दिन हमें शफ़ात नबी के करीब करेगी, यही वो चीज़ है जो कल क़यामत के दिन हमारी सुरखरुई का बाइस होगी। रोज़ बरोज़ नए नए फितने पैदा हो रहे हैं और वो फितने बढ़ते चढ़ते चले आ रहे हैं। हम उनके मुकाबले के लिए क्या कर रहे हैं, हम उन फितनों की सरखूबी के लिए क्या कर रहे हैं। ये गौर शाही फितना पैदा हो गया, पड़ोस के मुल्क से ये फितना फैलाया जा रहा है और हमारे मुल्क में भी फैल रहा है। बंगलौर में उन्होंने अपना मरकज कायम कर लिया, अपना सेंटर कायम कर लिया और बदतरीन बातों का प्रचार कर रहे हैं। उसके बारे में भी उसके मानने वाले ये एतकाद रखते हैं कि वो मेहदी है और तसव्वुफ के नाम पर, रूहानियत के नाम पर रियाज गौहर शाही के मानने वाले लोगों को गुमराह कर रहे हैं इन नए आलात के जरिए जो अब फैले हैं, मोबाइल है, इंटरनेट है, वहां से चीजें फैलाई जाती हैं और इस मुल्क के लोग उनको देख देख कर गुमराह हो। यूनुस गौहर शाही इस वक्त इस फितने का सरबराह बना हुआ है, उसको फैला रहा है। कुरान की गलत सलत तशरीहात, कुरान पाक की आयतों की गलत तफसीर, मनचाही तावील और तसव्वुफ के नाम पर, रूहानियत के नाम पर लोगों के अकीदे पर डाका डालना, ये इन लोगों का शेवा और शिआर है, ये उनका तरीका है। और आप अगर पढ़ इन लोगों की जो असल चीज़ें हैं उनसे वाकिफ होंगे तो आपको अंदाज़ा होगा कि कितनी गलत चीज़ें और खिलाफ शरीयत चीज़ें इन लोगों ने अख्तियार कर रखी हैं। रियाज गौहर शाही की एक किताब है रूहानी सफ़र के नाम से, उसमें उसने ऐसी ऐसी बातें लिखी हैं कि जिनको पढ़कर अंदाज़ा होता है कि किस कदर गुमराह इंसान था। चरस के बारे में लिखा है कि खुद मैं रूहानी सफ़र के दौरान चरस पीता रहा,
अब समझ लीजिए कि चरस पीने वाला कितनी बेहतरीन बातें बयान करेगा। भाई जो आदमी चरसी होगा, भंग पीने वाला होगा, और जो भंग पीने वाला होगा उसको तो भंगी ही कहेंगे ना, तो जो चरसी हो जो भंगी हो उससे आप क्या तवक्को रखते हैं, वो कैसी बातें बयान करेगा। उस रूहानी सफ़र में उसने लिखा है कि मैं रूहानियत की तलाश में फना बुज़ुर्ग के मज़ार पर गया और फिर मज़ार पर मेरी बात कुछ बनी नहीं, तो मैं जंगल में रात को गया और फिर जंगल में ये हुआ, बड़ी लंबी तफसील है अफसाने नुमा। फिर जंगल में मैं भटक रहा था रात के वक्त में, तो अचानक एक गधा, ये उसी ने लिखा है, मैं अपनी तरफ से कुछ नहीं बयान कर रहा, गधा यानी अल्लाह के बंदे को जानवर भी मिला तो अपनी ही तरह का, तो उसने कहा कि गधा वो आ गया अचानक और वो मेरे साथ साथ चलने लगा। मैं भागता था तब भी वो मेरे पीछे पीछे आता था, फिर वो इशारे करने लगा कि मुझ पर बैठ जाओ, फिर मैं उसके ऊपर बैठ गया, फिर वो मुझको लेकर उड़ा, पूरे मुल्क की उसने मुझको सैर कराई। समझ लीजिए गधे का सवार, पूरे मुल्क की उसने मुझको सैर कराई। उसके बाद फिर मुझको लेकर उतरा, कुछ उसने मुझसे बातें की, तसव्वुफ़ के असरार और रमूज बयान किए। उस वक्त मेरी उम्र 20 साल थी, 20 साल की उम्र से लेकर 32 साल की उम्र तक मुझ पर उस गधे का असर रहा। ये उसने लिखा है, ये लफ्ज़ भी उसी का है, जुमला भी उसी का है कि 20 साल की उम्र से लेकर 32 साल की उम्र तक मुझ पर उस गधे का असर रहा। अब आप समझ लीजिए कितने मुबारक असरात होंगे। फिर लिखा है उस ज़माने में मैंने नमाज छोड़ दी, रोज़ा छोड़ दिया और बस आज़ाद ख्याल हो गया और किसी इबादत की तरफ मेरा जी नहीं जाता था। तो इससे अच्छी तरह अंदाज़ा हो सकता है कि वो गधा कौन रहा होगा, अगर वाकई कोई था भी। वैसे तो मुझे अफसाने ही मालूम होता है, लेकिन अगर मान भी लीजिए तो ऐसा गधा जिसके असर से नमाज रोज़ा छूट जाए, वो हज़रत इबलीस के अलावा और कौन हो सकता है। और ऐसी सैर के वो गधे की शक्ल में पूरा मुल्क घुमा दे, ये काम तो इबलीस ही का हो सकता है। वह ना इमाम राजी रहमतुल्लाह अलैह ने, इमाम राजी ने अपनी तफसीर में एक वाक़या लिखा है कि ये जो बात है कि आलिम, एक आलिम शैतान पर 1000 इबादत गुजारों से ज़्यादा सख्त है। उन्होंने लिखा है कि एक दफ़ा इबलीस ने अपना तख्त बिछाया और अपने चेलों से, अपने मुरीदों से कारगुजारी लेने लगा, तुमने क्या किया, तुमने क्या किया। तो एक छोटा शैतान था, उसने कहा कि एक सवाल है, जब किसी आलिम का जिक्र आता है तो आप बहुत घबरा जाते हैं, इबादत गुजार की बात आती है तो आपके पेशानी पे बल भी नहीं आता, आलिम की वजह से आप बहुत परेशान होते हैं, ऐसा क्यों है। उसने कहा कि बेटा तू बैठा रहना, जब ख़त्म होगा मैं तुझको समझाऊंगा। जब सब चले गए तो उसने कहा कि चल मेरे साथ, उसका हाथ पकड़ा और उसको लेकर उड़ा। इबलीस था ना, चाहे गधे की शक्ल में हो चाहे घोड़े की शक्ल में हो, उड़ना तो बहरहाल जानता है। तो वो उस छोटे शैतान को उड़ा कर ले गया। एक बस्ती थी जिसमें एक इबादत गुजार रहता था, मस्जिद में मुकीम था, बहुत इबादत करता था, मगर उसको इल्म नहीं था। बरसों से मस्जिद के हुजरे में इबादत में मशगूल था। वहाँ आया, आधी रात का वक्त है, इबलीस ने दरवाजे पर दस्तक दी। इबादत गुजार ने पूछा अंदर से कौन, इसने कहा जिब्रील हूँ, जिब्रील हूँ, आपकी खिदमत में अल्लाह के हुक्म से आया हूँ और आपसे अल्लाह बहुत खुश है, बाहर तशरीफ़ लाइए। वो बेचारा खुश खुश बाहर तशरीफ़ लाया। उसने कहा किस लिए आना हुआ, हज़रत जिब्रील ने कहा कि आपको मेराज पर लेकर जाना है, मेराज पर। वो बेचारा खुश हो गया मेराज पे। अच्छा वाकया तो सुना हुआ था, तो उसने कहा बुर्राक किधर है, बुर्राक किधर है। तो बाहर बस्ती में घूमने वाला एक गधा इबलीस पकड़ के ले आया और उस गधे पर इनको सवार कराया। अब ये बेचारे गधे पर बुर्राक समझकर सवार हो गए और लेकर चला। एक जगह गढ़ा था, उसमें उसने उस बुर्राक को भी डाल दिया और साहिब बुर्राक को भी डाल दिया। वो इबादत गुजार उसी में चला गया अंदर और अपने छोटे शैतान का हाथ पकड़ के फिर भाग गया, उड़ गया। अब रास्ते में कहता है देखो बरसों से इबादत कर रहा था लेकिन मैंने कितनी जल्दी इसको गुमराह कर दिया, गलत बात में फंसा दिया। अब पहुंचा दूसरी बस्ती में, वैसी एक मस्जिद हुजरा, उसमें एक बहुत बड़े आलिम रहते थे।
अल्लाह की इबादत भी करते थे और लोगों को सिखाते भी थे, बहुत बड़े आलिम थे। इसने दरवाज़ा खटखटाया, अंदर से आवाज़ आई, कौन? इसने कहा जिब्रील हूँ, जिब्रील हाजिर खिदमत हुआ हूँ, अल्लाह ने भेजा है, अल्लाह आपसे बहुत राज़ी और खुश है, दरवाज़ा खोलिए, मेराज पे लेके चलना है। उन्होंने कहा अच्छा ठहरिए। ज़रा देर लगी उनको, इसने पूछा क्या बात है? कहा ज़रा रुक जाओ, बूढ़ा हो गया हूँ, मेरा डंडा ज़रा दूर रखा हुआ है, ज़रा डंडे तक पहुँचने में कुछ देर लग रही है, ज़रा देर इंतज़ार करो। इबलीस ने छोटे शैतान का हाथ पकड़ा और कहा भाग लो, वरना मेरी तुम्हारी दोनों की खैर नहीं है, इससे पहले कि बाहर आए हम दोनों फरार हो जाएं। भाग गया। उसने रास्ते में कहा कि देखो, आलिम था तो उसने एक जुमले में समझ लिया कि हम शैतान हैं, हम झूठे हैं, हम दगाबाज हैं, आलिम पर हमारा फरेब जल्दी नहीं चलता, जाहिल हो इबादत गुजार भी हो तो हम उसको चुटकियों में गुमराह कर लेते हैं। ये चीज़ तो ये भी उसी तरह का था। गधा आ गया और बात करने लगा और ये बेचारा उस पर सवार भी हो गया और फिर 20 साल की उम्र से लेकर 32 साल की उम्र तक कहता है कि मेरे ऊपर उसी गधे का असर रहा। अब अंदाज़ा कर लीजिए कि रियाज गौहरशाही कितना साहिब कशफ व करामत आदमी होगा। फिर जो उसकी तालीमात हैं वो भी अजीब व गरीब किस्म की हैं। कहता है कि नमाज रोज़े की ज़्यादा अहमियत नहीं है, बस दिल का जारी हो जाना सब कुछ है। यानी दिल से टिक टिक की आवाज़ आने लगे, दिल से अल्लाह अल्लाह की आवाज़ आने लगे, बस ये मेराज है। समझ लीजिए ये बहुत बड़ी गुमराही है। नमाज रोज़े और इबादत के बग़ैर कोई अल्लाह का वली नहीं हो सकता, कोई अल्लाह से करीब नहीं हो सकता। रियाज गौहरशाही और उसका फितना गौहरशाहियत भी हमारे मुल्क में भी पैर फैला रहे हैं। इनसे अपने आप को बचाना और तसव्वुफ़ और रूहानियत के नाम पर धोखे से बचना ज़रूरी है। हमेशा याद रखिए, तसव्वुफ़ और रूहानियत से जुड़ना ये तो हमारी कामयाबी की एक अलामत है। अल्लाह अल्लाह करना, किसी साहिब दिल से बैत हो जाना, उनसे अपनी तरबियत कराना, अपनी इस्लाह के लिए उनकी जूतियां सीधी करना, उनसे तालीम लेना, ये तो हर मुसलमान को करना चाहिए, ये हर मुसलमान के लिए ज़रूरी है। दिल की पाकी और सफाई हर शख्स के लिए ज़रूरी है। ये भी बहुत बड़ी गलत फहमी पैदा हो गई कि ये निज़ाम तसव्वुफ़ का कुछ लोगों के लिए, कुछ लोग अल्लाह अल्लाह करने वाले हो जाएँ, किसी का दिल चाहे तो बैत हो जाए, किसी का दिल चाहे तो मुरीद हो जाए, नहीं तो कोई ज़रूरत नहीं है। हरगिज़ नहीं, हरगिज़ नहीं। मैं आपसे साफ कह रहा हूँ कि अपने आप की कामिल इस्लाह के लिए, अपने आप की कामिल इस्लाह के लिए किसी साहिब दिल की सुहबत ज़रूरी है, उनसे ताल्लुक ज़रूरी है। और एक और बहुत तजर्बे की बात आपसे कहता हूँ कि आम तरीक़े पर जिन लोगों का ताल्लुक किसी साहिब दिल बुज़ुर्ग से कायम रहता है, ज़माने के फितने उस पर असरअंदाज नहीं होते। अल्लाह ताला उस नस्बत की बरकत से बचाता है, उस नस्बत की बरकत से अल्लाह गुमराही से हिफाजत करता है। पुराने ज़माने में एक शख्स था, बहुत गुमराह था और वो कुरान पाक की तफसीर बयान करता था और बहुत से लोग उसके बयान में शरीक होते थे और गुमराह होते थे। एक बुज़ुर्ग की खिदमत में बैठने वाला शख्स भी एक दिन नाम सुनकर, उनकी शोहरत सुनकर चला गया। वो जो गुमराह शख्स था उसकी मजलिस में जाकर बैठा, वो कुरान की तफसीर बयान कर रहा था। इसने सुना और देखा कि कुरान की तफसीर बयान करते करते ये रो रहा है, बार बार आँख में आंसू आते हैं, बार बार रोता है। तो उसको ख्याल हुआ कि ये तो कोई बहुत नेक आदमी मालूम होता है, बहुत साहिब दिल मालूम होता है, आयत पढ़ता है बेचारे को रोना आ जाता है, उस पर कुछ असर हुआ। तो वहाँ से मजलिस से उठा और उन बुज़ुर्ग की खिदमत में जिनसे इसका ताल्लुक था, जिनकी मजलिस में जाता था, वहाँ पहुँचा। वहाँ जाकर उन बुज़ुर्ग से खुशी खुशी बताने लगा, हज़रत मैं आज फ़लाँ की मजलिस में गया था और वो कुरान की तफसीर कर रहे थे और बात बात में रोते थे और कुरान की आयतों की अजीब तशरीह बयान करते थे, मेरे दिल पे बहुत असर हुआ और आँख से उनके बराबर आंसू टपकते जाते थे। पूरी बात हज़रत सुनते रहे, खामोशी से सुनते रहे। जब पूरी बात सुन चुके तो बस एक जुमला कहा,
मियाँ आंसुओं से धोखे में ना आ जाना, इसलिए कि यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाई भी उनको कुएं में डालकर अपने वालिद के पास रोते हुए ही आए थे, रोते हुए ही आए थे। बस एक जुमला उसने सुना, वो सारी जुल्मत जो दिल पर आई थी वो सब काफू हो। ये है अहले दिल की निगाह का फैज़ान, ये है उनकी सोहबत की तासीर। इकबाल ने यूं ही नहीं कहा था, खैरत के पास खबर के सिवा कुछ भी नहीं, तेरा इलाज नज़र के सिवा कुछ भी नहीं। किसी साहिब नज़र की नज़र में रहना ये आपको कीमती बनाएगा, ये आपको आगे बढ़ाएगा। किसी साहिब दिल से ताल्लुक़ हो जाना ये आपके दिल को रोशन और मुनव्वर बनाएगा। हज़रत इब्राहिम अदहम रहमतुल्लाह अलैह का वाक़िया मैं बार बार सुनाता हूँ कि एक मरतबा अपनी जगह से कहीं जा रहे थे। बहुत बड़े शेख थे, बहुत बड़े बुजुर्ग थे और बादशाहत छोड़कर दरवेश हुए थे, बादशाहत छोड़कर दरवेशी अख्तियार की थी और खुदा ने उनको बहुत उरूज अता किया और बहुत बुलंद रुतबे तक पहुँचे। एक दिन रास्ते से गुजर रहे थे, उन्होंने देखा कि रास्ते के किनारे एक शराबी जवान नशे में, शराब के नशे में मदहोश पड़ा हुआ है, कह हुई है, कपड़े ख़राब हैं, चेहरा ख़राब है, मक्खियाँ बैठ रही हैं, कुत्ते आसपास हैं। आप गौर कीजिए कितनी काबिल नफरत हालत है, लेकिन अल्लाह वालों के दिल की कैफियत देखिए कि इस हालत में उसको देखकर तड़प गए और फौरन करीब कहीं पानी था जाकर पानी लेकर आए, उसका चेहरा साफ किया, उसके कपड़े साफ किए, उसके करीब बैठ गए। वो तो बेहोश पड़ा हुआ था, नशे में था, बदकार जवान, शराबी जवान, लेकिन मोहब्बत देखिए, अल्लाह के एक बंदे को देखा, इतने बड़े वली कामिल हैं, इतने बड़े बुजुर्ग हैं, करीब बैठ गए और अपने दामन से उसको हवा दे रहे हैं, अपने दामन से हवा दे रहे हैं, बैठे हुए हैं। और पता नहीं उस वक्त दिल दिल में क्या दुआ मांग रहे होंगे, क्या कैफियत रही होगी। अल्लाह का इतना मकबूल बंदा एक गुनहगार के सिरहाने बैठा है, उसके चेहरे और उसके कपड़ों को साफ करने के बाद और अपने दामन से हवा देता है और दिल में अल्लाह से कुछ मांग रहा है। थोड़ी देर में वो जवान होश में आया, जैसे ही होश में आया नज़र पड़ी हज़रत इब्राहिम इब्ने अधम पर। वो तो मरजाए खलायक थे, दुनिया उनको जानती थी। जैसे ही उस जवान ने देखा तड़प कर उठा और उसने कहा, हजरत आप कहाँ मेरे सिरहाने बैठे हुए हैं, मैं तो बहुत ही गुनहगार हूँ, मैं तो बहुत बड़ा बदकार हूँ, मैं तो खताकार और सियाहकार हूँ, आप मेरे करीब मत बैठिए, मुझको शर्म आ रही है और शायद मेरे कपड़े भी आपने धुले हैं, मेरा चेहरा भी आपने साफ किया है, मैं तो शराब के नशे में हूँ, अल्लाह का वास्ता आप मुझसे दूर चले जाएँ, मुझको शर्मिंदा न करें। हज़रत ने जब ये कैफियत देखी तो उनके आँख में आंसू आ गए, कहने लगे, बेटा गुनहगार हो तो क्या हुआ, अगर तौबा कर लोगे अल्लाह तुम्हारे दिल को साफ कर देगा, गुनाहों को मिटाने वाला है, खुदा से बढ़कर माफ़ करने वाला कोई नहीं है, उसकी इज्जत की कसम, अगर एक दफ़ा शर्मिंदगी से खुदा की बारगाह में हाजिर हो जाओगे अल्लाह तुम्हारे सारे गुनाहों को मिटा देगा। कुछ सुनाया उसको, दिल पर उसके असर हुआ, वो सीने से चिमट कर रोने लगा। हजरत भी रोने लगे और ये भी रो रहे हैं, वो भी रो रहा है। इतने में अल्लाह की तरफ से हजरत इब्राहिम इब्ने अधम को इल्हाम हुआ अल्लाह की तरफ से और ये कहा गया कि ओ इब्राहिम, जो जवान तेरे सीने से चिमटा हुआ है हमने उसको इस जमाने के औलिया में शामिल कर लिया, हमने इसको अपना वली बना लिया। हैरान हो गए हजरत इब्राहिम इब्ने अधम कि अल्लाह, अभी इस शख्स ने पूरी तौबा भी नहीं की, अभी नमाज नहीं पढ़ी, अभी रोज़ा नहीं रखा, तेरी शान करम और शान रहमत में मेरी जान कुर्बान हो, तुझसे बढ़कर माफ़ करने वाला कौन होगा और तुझसे बढ़कर रहम करने वाला कौन होगा कि तूने इसके आंसुओं पर तरस खाकर इसको इतना मकाम दिया। अल्लाह तुझको इसकी कौन सी अदा पसंद आ गई, तुझको इसकी कौन सी अदा पसंद आ गई, तूने इसको विलायत का मकाम दिया, कौन सी खूबी तुझको पसंद आ गई। अल्लाह की तरफ से जो जवाब आया वो सुनने के लायक है। इरशाद हुआ, गसल का वजहहु लिअजली फगसलतु कल्बहु लिअजलिक, इब्राहिम तूने मेरी मोहब्बत में इसका चेहरा साफ किया, मैंने तेरी मोहब्बत में इसका दिल साफ कर दिया, तेरी मोहब्बत में मैंने इसके दिल को साफ कर दिया। ये है अल्लाह वालों की नज़र का करिश्मा, ये है उनका फैज़ान-ए-सोहबत, ये है वो चीज़ जो इंसान को
बुलंद मकाम तक पहुंचाती है, एक जस्त में मदारिश तय करा देती है। अल्लाह के नेक बंदों की सहबत, उनकी निगाह की तासीर का क्या कहना। निगाह वली में वो तासीर देखी, बदलती हजारों की तकदीर देखी। ये है वो चीज मेरे भाइयों, अजीज जवानों, जिनकी बड़ी तादाद इस मजमे में है, मैं आपसे भी इस वाकये के जिम्न में आज की इस रात में, जबकि नौजवान मदहोश हैं शराब के नशे में, बदकारियों में, बेहयाई के काम में, दुनिया के किस किस खित्ते और इलाके में जुल्मतों और अंधेरियों का राज होगा, इस वक्त क्या कुछ नहीं हो रहा होगा, नाच गाने की मजलिसें सजी हुई होंगी। आप अगर अल्लाह के घर में इस मुबारक मौजू की मुनासिबत से जमा हैं, तो यकीनन ये इस बात की अलामत है कि आपको आप कि कोई अदा अल्लाह को पसंद आ गई, तब अल्लाह ने आपको बुलाया है। इसलिए अजीजों, आज की रात जो इस साल की आखिरी रात है, नया साल शुरू होने वाला है, कम अज कम अल्लाह के हुजूर में आज की रात सच्ची तौबा करो। हम भी गुनहगार हैं, हम भी खताकार हैं, हमारे दिल भी काले हैं, हम उजले कपड़े पहनते हैं मगर हमारे पहलुओं में काले तवे से ज्यादा सियाह दिल है। हमने कितनों के हक तलफी की है, हमने कितनी रातें नाफरमानी में गुजारी हैं, हमने आंखों की कितनी खयानत की होगी, हम हमारे हाथ से कितने गुनाह हुए होंगे, हमारे हमारे जिस्म के दूसरे हिस्सों पर कितने गुनाह के दाग लग चुके हैं। अल्लाह की तरफ लौटो अजीजों, अल्लाह की तरफ लौटो, अल्लाह के हुजूर में सच्ची तौबा करो, खुदा से मांगो कि उससे बढ़कर देने वाला कोई नहीं है। मांगने का जो मांगने का सलीका है, मांग कर देखो, दरे करीम से बंदे को क्या नहीं मिलता। अल्लाह देने वाला है, अच्छी जिंदगी अपनाओ, तुमको अल्लाह का वास्ता कि खुदा की तरफ लौट कर आओ, अल्लाह के हुजूर में आजजी और जारी अख्तियार करो, खुदा के आगे सच्ची तौबा करो। गुनाहों भरी जिंदगी कभी इंसान को सुख नहीं दे सकती है, गुनाहों भरी जिंदगी कभी इंसान को अल्लाह से करीब नहीं होने दे सकती, गुनाहों भरी जिंदगी कभी इंसान को कामयाबी तक नहीं पहुंचने देगी। अल्लाह को चाहते हो तो अल्लाह की मानो, अल्लाह की तरफ लौटो और तौबा और इस्तिग़फ़ार को इख्तियार करो। ईमान और अकीदे की मजबूती के साथ अमल की दुरुस्तगी इख्तियार करो। इस यकीन को दिल में बसा लो कि मेरा अल्लाह मुझको देख रहा है, मेरे अल्लाह की मुझ पर नजर है। एक शख्स था गुनहगार बदकार, एक मर्तबा एक नेक औरत पर फरिश्ता हो गया, खूबसूरत थी, उससे बुराई का इरादा किया, तन्हाई में उसके पास चला गया, उसने अल्लाह का वास्ता दिया मगर इस पर कोई असर ना हुआ। जब उसने देखा कि ये शख्स बुराई पर आमादा है, तो उसने कहा अच्छा रुक जाओ, कैसा खूबसूरत तरीका उस अल्लाह की बंदी ने नसीहत का इख्तियार किया। कहने लगे रुक जाओ, मैं दरवाजे बंद कर दूं, खिड़कियां बंद कर दूं, तब तुम्हारे पास आती हूँ, कोई देख न ले, कोई हमारे ऊपर नजर न डाले, रुक जाओ। गई और थोड़ी देर के बाद आकर कहने लगी सब दरवाजे मैंने बंद कर दिए हैं, लेकिन एक दरवाजा मुझसे बंद नहीं हो रहा है, एक दरवाजा मुझसे बंद नहीं हो रहा है। उस मर्द ने यह समझा कि कोई मजबूत दरवाजा होगा, ये औरत जात है कमजोर है, बंद नहीं कर पा रही है। उसने कहा मुझको ले चलो, मैं उस दरवाजे को बंद कर दूंगा। कहाँ है वो दरवाजा? उस खातून ने कहा ये वो दरवाजा है जो हमारे और हमारे अल्लाह के दरमियान है, अगर ताकत हो तो तुम इस दरवाजे को बंद कर दो। अल्लाह और उसके बंदों के दरमियान जो दरवाजा है, उसको कौन बंद कर सकता है? इन्नल्लाह काना अलैकुम रकीबा, अल्लाह तुम पर निगरा मुतय्यन है, अल्लाह तुमको देख रहा है, अल्लाह तुम्हारे एक एक अमल को महफूज कर रहा है। वो वजदू मा अमिलु हाजिरा, आज जो कुछ तुम कर रहे हो कल क़यामत के दिन उसको मौजूद पाओगे। कुल्लु सगीरिन व कबीरिन मुस्ततर, हर छोटी बड़ी बात लिखी जा रही है। فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ, राई के दाने के बराबर भी अगर कोई नेकी है क़यामत के दिन मौजूद होगी, राई के दाने के बराबर कोई गुनाह है क़यामत के दिन इंसान उसको देख लेगा। इसलिए मेरे भाइयों अल्लाह की तरफ लौटो, गुनाहों को छोड़ो, नेक इंसानों की सोहबत इख्तियार करो, अहले दिल से ताल्लुक़ कायम करो,
जो फितना गौहर शाही फितना तसव्वुफ के नाम पर फैल रहा है उससे बचाव की तरबियत यही है कि आप किसी मुस्तनद साहिब दिल से जुड़ें, उनसे तरबियत लें ताकि कोई फितना आप पर असरअंदाज ना हो। और जो शकीलियत का फितना है, कादियानियत का फितना है और जो दूसरी गुमराहियां हैं, उन सब से आपकी हिफाजत उसी वक्त होगी जब आप किसी का दामन थामे हुए हों, जब आप कहीं से तरबियत ले रहे हों, जब आपके पास इल्म हो, जब आपके पास अमल हो, जब आप सही और सच्चे रास्ते की पैरवी कर रहे हो। इसलिए मेरे भाइयों, इस तरीके को अपनाकर हम फितनों से गुमराहियों से बच सकते हैं। आखिरी गुजारिश मैं आप सबकी खिदमत में पेश करना चाहता हूं कि गौहर शाही फितना को अभी उस कदर नहीं फैला, लेकिन यह शकीनियत का फितना काफी हद तक यहां फैल चुका है और आपके इलाके में बतौर खास इसकी नकल हरकत ज्यादा है। इसलिए आप लोग ज्यादा हसास रहें, ज्यादा मुहतात रहें, जगह जगह जलसे करें, जगह जगह प्रोग्राम करें, मुलाकातें करें, मजामीन लिखें, लोगों तक पहुंचाएं। कुछ अहले खैर हजरात इसके लिए अपना सरमाया लगाएं, अपना अपनी अपनी रकम लगाएं। यकीन मानिए, इस पर मेहनत करना, इस पर तवज्जो देना, इस पर माल खर्च करना आपके लिए अजर अजीम का सबब बनेगा। ऐसी चीजें जो इस गुमराही से बचाने वाली हैं, छोटी छोटी चीजें, उसको शाये करके लोगों तक पहुंचाया जाए। सोशल मीडिया पर ऐसी टीम खड़ी की जाए जिनको आप तनख्वाह दें, कोई मुश्किल नहीं है। दो चार हजरात मिलकर महाना 1,00,000 रुपए का इंतजाम करें, एक टीम तैयार कर दें जो ऑफिशियली तरीके पर, बाज़ाब्ता तरीके पर इस फितने का सोशल मीडिया पर मुकाबला करे। इसलिए कि सोशल मीडिया के जरिए ये फितने ज्यादा फैल रहे हैं, खास तरीके पर गौहर शाहियत, कादियानियत और अहमद इब्ने ईसा, ये भी झूठा मुद्दई नबूवत है, इसका फितना भी इंटरनेट के जरिए फैल रहा है। उसी रास्ते से उसका मुकाबला किया जाए, उन्हीं तदबीरों को इख्तियार किया जाए। मैं आप सबके जमीर को आवाज देना चाहता हूं और मैं आपकी खिदमत में एक हकीर इंसान की हैसियत से आप सबसे हाथ जोड़कर गुजारिश करता हूं, अल्लाह का वास्ता देकर कि इन फितनों को मामूली मत समझिए और इसके मुकाबले से अपना पहलू न छोड़ाइए, अपना दामन न छोड़ाइए। हर शख्स हम में से इस फितने के लिए, इन फितनों के मुकाबले के लिए जो कर सकता है वो करे। इंशाअल्लाह हमें इस दुनिया में अल्लाह की तरफ से इनाम और आखिरत में हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफाअत नसीब होगी। व आखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अल्लाहु अल्लाह।